मैं माँ बाप भी कहाँ पे हो? सेकेंड आई टेल यू वेयर आई एम. Are you able to see the board? Yes. Yes, ma'am. Okay, fine. So the actual exercise is done. Last chapter was what, Bidya? What was our last chapter? Wastewater story. Rainstorm and cyclone. Then no, we already water. Wastewater story. Ma'am, wastewater story. Wastewater story. Yes. Wastewater story we have started. Transportation we haven't started yet. Transportation? No. Okay, do one thing because no, ma'am. Yes, Vida. Just a second. Fine, yes. So anyone of you are having any exam, Vida? You have? No? So what I want is we'll start with transportation because yesterday only I already started the chapter in another batch. Okay, so parallelly we are going to do that. I know I told you that we are going to start with wastewater, right? Because it's environmental and it will require some break. But just because yesterday I started this chapter, we'll continue with the transportation only. Is that fine, Bida? Yes, ma'am. Okay. Okay, ma'am. Fine? Okay, yes, we'll start with transportation today. What do you understand from that word transportation? Transport means what? Ma'am, your voice is little bit low. Okay, but just give me a moment. Yes, ma'am. Transportation, what's the chapter name? Transportation. Only transportation? It's only transportation, Bida? Or no. Transportation name? Sorry, transportation name? Yes, Gia. Unmute yourself, Bida. Gia. Gia, unmute yourself. Yes, ma'am. 1 minute. Ma'am, exam hai. Okay, how many chapters are there, beta? Ma'am, total 3 chapter. First chapter is fiber to fabric. Second is just tell me how many chapters we haven't completed from that list. मैम 16th चैप्टर आई थिंक सो हमारा बाकी है, मुझे परफेक्टली याद नहीं है बट आई थिंक सो बाकी है. 16 व्हाट इज चैप्टर नेम? मैम वाटर अ प्रेशियस रिसोर्स. व्हाट अ प्रेशियस रिसोर्स वी ऑलरेडी कंप्लीटेड बेटा. अच्छा तो मैं वीडियो देख लूं. रिसोर्स वी ऑलरेडी कंप्लीटेड. नो मैम वी हैव नॉट कंप्लीटेड. वी हैव कंप्लीटेड वेस्ट वाटर स्टोरी. हैड कंप्लीटेड. And okay, fine. Water table. Yes. We had completed forest our lifeline. Forest our lifeline. Okay, no issue. Yes. Ma'am, science exam date 24th. Okay, you join late, Peter? Then? Acha, okay, fine. Okay, fine. Today we are having that confusion. Okay, fine, no issue, Gia. Tell me, do you have any question in that chapter? I think you already know. No, ma'am. I think मैंने अभी तक half chapter read किया है. अभी तक तो कोई नहीं है. मैं आज करके फिर परसों बताऊंगी. Fine, sure. है ना? Because आपके exam कब है? मैम 24th 9 को. 24th 9 को. और हाँ, अभी तो enough days. Fine. If you want, हम वो भी start कर सकते हैं, but उसमें कुछ ही terminologies है study करने के लिए. What are precious resources? बाकी सारा simple ही. उसमें percentage ही बताया है. Okay. बेटा ये आपका final exam है sem 1 का? Yes, ma'am. Sem 1 का final exam है ये? No, ma'am. ये unit test है, second unit test. हाँ, तो unit test में tension मत लो, है ना? Unit test में tension मत लो. ठीक है जी, आप देख लो, अगर कुछ भी समझ में नहीं आता है, आप बस फिट रहिए. Mam, transportation in animals and plants. Transportation in animals and plants, that is our chapter name. Yes. So transportation in animals and plants. Sorry? Mam, वो दिया का नेट बराबर चल नहीं रहा और वो कब से कुछ बोल रही है. हाँ बोलो दिया, क्या बोल रहे हो आप?
वो शायद पूछ रहे हो कि आप कौन सी ब्रांच में हो। नारायणपुरा। ओके वेदांत, थैंक यू। या दिया, आई गॉट इट बेटा, मैंने मैसेज रीड कर लिया है, डोंट वरी। फाइन, अब स्टार्ट करें। नाउ ट्रांसपोर्टेशन इन केस ऑफ एनिमल्स और प्लांट्स, इट मींस दैट वी आर कंसीडरिंग ट्रांसपोर्टेशन इन केस ऑफ व्हाट, लिविंग ऑर्गेनिज्म, राइट? इट्स नॉट ट्रांसपोर्टिंग फूड और ट्रांसपोर्टिंग कूरियर, राइट? ट्रांसपोर्टेशन ऑफ व्हाट हियर, व्हाट वी आर गोइंग टू ट्रांसपोर्ट, वेदर इट्स एनिमल्स और वेदर इट्स प्लांट्स। इफ दे आर प्लांट्स, व्हाट दे आर गोइंग टू ट्रांसपोर्ट, यू नो दैट, कार्बन डाइऑक्साइड, देन ऑक्सीजन, फूड, वाटर, मिनरल्स, दिस आर द थिंग्स दे नीड टू ट्रांसफर, ट्रांसपोर्ट, राइट? दैट वी ऑलरेडी नो, बट फर्स्ट ऑफ ऑल वी स्टार्ट विद एनिमल्स। व्हाट वी आर गोइंग टू ट्रांसपोर्ट हियर इन केस ऑफ एनिमल्स, व्हाट इज अवर रिक्वायरमेंट, ऑक्सीजन, फूड, वी आर गोइंग टू रिलीज आउटसाइड कार्बन डाइऑक्साइड, राइट? देन बेस मटीरियल, nutrients. So if we are talking okay regarding transportation in case of living organism, so these are the things that we need to transport, right? If we are taking example, suppose Vedan wants pizza, he is going to order it and the delivery boy is going to deliver it, right? So there is transportation. Or if we are transporting any stuff, material, goods, right? Here what we are transporting in living organism, what are those basic things? If animals, then will require what? Oxygen and carbon dioxide will release back, right? And food is common, means energy is common, right? Nutrients is common, water is common. The only thing will vary is that you have to take inside oxygen and release carbon dioxide out. The same thing will happen with carbon dioxide will goes inside and oxygen will release in case of plants. So now we know that what we are going to transport, right? We are going to see this chapter. Maybe we'll divide this chapter into two parts: transportation in case of plants and animals. Animals. Okay. Now to transport. Why do we need to run this chapter? Because suppose if you are eating, right, something, after eating, your body is going to absorb nutrients and water. So exactly how your toe is going to get that nutrients, because all these functions, they are going to be done by who? Digestive tract and also excretory system, right? But who is going to transport? Suppose body is manufacturing all those cars, they need to transport to all the other countries, and they need to transport wherever you are producing or manufacturing anything, but you need to transport it. Simple example of vegetables. Once the farmers will produce, we need to, the farmers need to transport it, right? So transportation is important. And in this chapter, we'll see that exactly blood is responsible for this in our case, right? We'll see that in case of plants also, but blood is not there. Okay, for different organism, it's a different thing. So transportation, all we can see here, circulatory system. Circulatory system. Circulation means what? What is circulating from head to toe? Blood. What is circulating inside our body? Head to toe, that is blood. Why do we need to circulate this? Because it's the delivery process. And whether you are going to add inside nutrients, or you are going to add inside oxygen, or even you want to release outside carbon dioxide, water, whatever you want to transport, are going to transport with the help of blood. So blood is a major part of it, the circulatory system. Circulation means what? Circulating something in a normal term, not in biology. So circulatory system, we can study first of all, how many of those organs are going to be involved and what are their functions. Now if we are taking that word blood, so that is related to what generally? Heart is a major or important organ of our body, can we say? Why? Because if you want to supply water, you know, to your cells, you require water pump. You know, automatically, it's not going to reach there, right? You require water pump. So what is that water pump here? Who is going to pump that water there? Water.
In our body, who is going to circulate the blood? Automatically, your blood is not going to circulate, no? Right? Suppose our electrical wires, right? Or suppose, consider our water pipeline system. Directly, it's not going to flow, whether it's water, whether it's your electrical wires. I know, you need to supply some energy, right? So, in case of electrical wires, we are going to switch on that electricity. Then only it will start moving. Same thing will happen in case of what? Water pipeline system. You are going to start motor pump. It's going to pull it out and what? Right? Same thing. In our case, we are having arteries and veins. And third portion is capillaries. Okay? These three pipeline systems, they are going to transport this blood. Okay? Artery, vein, and capillaries. Now you know that fresh water is entering inside our pipeline system. That fresh water pipeline is completely different. आपके घर में जो साफ पानी आता है वो पाइपलाइन सिस्टम एक है और जो वेस्ट यानी एक बार जब हम उसको यूज कर देते हैं तो उसको एग्जिट करने के लिए सुएज गटर लाइन अलग है या ना. सेम हियर प्योर फॉर्म में जो ब्लड ट्रांसफर हो रहा है वो किससे हो रहा है? आर्टरी से. और जो इम्प्योर ब्लड है वो वेन से. ठीक है, बायोलॉजिकल सिस्टम है तो हम पाइपलाइन तो नहीं बोलेंगे ना, राइट बेटा? सो वी आर गिविंग द नेम आर्टरीज एंड वेन्स. और कैपिलरीज वो है, कैपिलरीज यानी जैसे हमारा हेयर का स्ट्रक्चर कितना थिन होता है, राइट? उतनी पतली होती है पाइपलाइन. क्यों? क्योंकि कुछ ऐसे ऑर्गन जो बहुत ही छोटे हैं जहां पे आपकी आर्टरीज और वेन्स नहीं जा सकते, वहां पे कौन ये ब्लड सप्लाई करेगा? कैपिलरीज. कब? राइट? बट व्हाई वी आर डिस्कसिंग दिस? बिकॉज़ दिस आर द सिस्टम, इट्स गोइंग टू ट्रांसपोर्ट योर ब्लड, राइट? ये ट्रांसपोर्टेशन के लिए स्टडी करते हैं. बट ब्लड खुद से पंप नहीं कर पाए, सो इसलिए हमारे पास क्या है? हार्ट. हार्ट इज अ नेचुरल पंप, ठीक है, जो कि कॉन्ट्रैक्ट रिलैक्स यानी क्या करता है? पंप कर. जैसा पंप कर तो आपके बाइसिकल में एयर फिल करने के लिए, वैसे ये पंप अप करेगा. किसको पंप अप करेगा? ब्लड को, राइट? और उसका फंक्शन हमेशा राइट टाइम से होता रहेगा. बीच में कोई ब्रेक होती है, रेस्ट होता है, तभी नहीं. अगर वो रेस्ट लेगा देन वी आर रेस्टिंग पीस, राइट? तो मतलब हम क्या स्टडी करेंगे? अब एक इंपॉर्टेंट समझ में आ गया बेटा, व्हाई डू वी नीड टू लर्न दिस चैप्टर? Yes, ma'am. Because heart, blood is important part of our body, right? So that's why we are learning. Second, how many parts we are going to divide? Two parts. One is for animals, second for plants and some other organisms also. But for animals also, further we'll divide it into circulatory system and how exactly the process is going on. Okay, what are those functions? Now if I am transporting blood, okay, I need to understand, because blood is a major part. Can we say that? That is major, yes, part, because it's going to supply, right? So we need to understand, but what is blood? Or blood is made up of what? Right? We need to understand that what is blood, or blood is made up of what? Yes or no, madam? So what is blood? Yes. You know that it is one thing you know. It's green in color. One thing you know that, right? Same thing, plants are green in color. And you know the reason, because they are pigments known as chlorophyll. Chlorophyll pigments are there. Pigments means what, madam? Pigments means what? Pigments means color, dye. You know that you are having those wax crayons or those, if you are doing that watercolor, different pigments. Pigments means color. Okay? Same here, in case of blood, because typical red color is due to hemoglobin. You might have heard this word, but you don't know exactly what it is. Yes, ma'am. Right? So your task is that in next session, one of you, almost all of you, whether we are doing it in online or offline, at least keep one blood report with you. And kisi ka bhi chalega. Blood report saath mein. Okay, we are going to see that exactly what is ready for blood report. Now you know that blood is red in color, and due to one pigment present, that typical red color is there. Just like green color is there in case of plants, right? So what is our purpose? First of all, how exactly we are going to start it? You know that
Everything is made up of something. So circulatory system is also made up of something. You know that we are having how many systems made up? We are having circulatory, nervous system, digestive, reproductive, and so on. So today we are studying what? Circulatory. We are going to focus only on circulation. Circulation of blood, how it's going to work, and how many organs are going to be involved. Right? So first organ is an important, it's heart. Right? We are going to see some of those arteries, veins, and capillaries. Then we are having what? Cells are important part. Yeah, because our body is made up of cells only. What is cell? Fundamental or structural unit. Suppose if you can see this building is made up of bricks. So bricks are fundamental or basic structure. Okay, bricks are going to join together and you start forming whether it's your Burj Khalifa or your temple or your any construction. Okay, it is if it's stone, then also brick, then also. Same thing will apply cells. If we are constructing any living organism is made up of what? Cells. Cells we can compare with bricks. Okay, right now just consider. Fine? Okay, so cells. So, do you think so that digestive cells are going to help in circulation? कि चलो आज मेरा digestion का काम खत्म हो गया क्योंकि बदान ने fast किया है fast में digestion. So I'm going to be helpful here in circulation. ऐसा होगा? नहीं. Right? Circulatory system के साथ से circulation में ही help करेंगे. और वो specific होगे. It will be different. है ना? Digestive cells से बहुत ही different. Digestive cell में कैसा होता था? Suppose digestive cell में. तो उसके ऊपर विलाय होती थी. याद है? जो खाना आगे विलाई आगे बेटा प्रोजेक्शन फिंगर लाइन प्रोजेक्शन है ना yes, तो ये यहाँ पर भी होगा नहीं होगा क्योंकि ऊर्जा का क्या होगा हम देखेंगे सारे फंक्शंस कर पाए राइट तो स्टार्ट करते हैं पहले ब्लड से ओके ब्लड इज मेड अप ऑफ पहले तो ब्लड आपको कैसा लगता है कैसे लगता है इन द सेंस कि लिक्विड है सॉलिड है या गैसेस फॉर्म है ना सो ब्लड इज व्हाट बेटा लिक्विड है पहले राइट और रेड कलर का भी है ओके तो ब्लड इज कंसिस्टिंग ऑफ फर्स्ट सेल दैट इज आरबीसी सेकंड इज डब्ल्यूबीसी थर्ड इज प्लेटलेट्स एंड फोर्थ इज प्लाज्मा ओके प्लाज्मा राइट डब्ल्यूबीसी आरबीसी ये सारे हो सकता है कि आपको कॉम्प्लिकेटेड वर्ड्स लगे बस इसलिए मैंने रिपोर्ट के लिए रिपोर्ट अगर हो सके किसी का भी घर में से हो तो कैरी कर राइट अपने पास रख दे नाउ दिस इज रेड ब्लड सेल रेड क्योंकि ब्लड के सेल है तो ब्लड सेल की नाम लगाएंगे डाइजेस्टिव सेल तो नहीं लगाएंगे राइट व्हाइट ब्लड सेल और ये तो प्लेटलेट्स और ये प्लाज्मा ओके नाउ व्हाट आर दिस थिंग्स जैसे अगर हम बताए कि डाइजेस्टिव सिस्टम इज कंसिस्टिंग ऑफ व्हाट ऑर्गन्स स्टार्टिंग फ्रॉम माउथ एलिमेंट्री कैनाल देन फॉलोड बाय यू नो दैट राइट स्टमक स्मॉल इंटेस्टाइन लार्ज इंटेस्टाइन इन अ सिमिलर मैनर फर्स्ट पार्ट वी आर स्टडीइंग इन सर्कुलेटरी सिस्टम दैट इज ब्लड है ना बिकॉज़ ब्लड ही है जो सर्कुलेट होने वाला है सो हम ब्लड से स्टार्ट करेंगे राइट फिर वो कौन उसको सर्कुलेट करेगा तो पाइपलाइन से कौन सी है आर्टरीज वेन्स एंड कैपिलरी तो वो स्टडी करेंगे और फिर मेन पोर्शन पे आएंगे हार्ट ठीक है हार्ट इज द मेन पंपिंग डिवाइस टूल राइट सो स्टार्ट करते रेड ब्लड सेल जैसे कि नाम क्या है इसका रेड तो अब जो ब्लड का टिपिकल रेड कलर है किसकी वजह से है रेड ब्लड सेल की वजह से एक बार समझ में सिर्फ पहले ब्रीफली और भी बता देते व्हाइट ब्लड सेल है तो वो रेड तो नहीं है ओके प्लेटलेट्स एंड प्लाज्मा इनका फंक्शन है टर्न बाय टर्न स्टार्ट करते हैं चार कंपोनेंट समझ में आ गए ब्लड के कौन कौन से है राइट ये दोनों सेल्स है ये भी तीनों सेल्स है और प्लाज्मा लिक्विड फॉर्म है ना आपने देखा होगा कि जब हमें कट लगती है तो थोड़ी मिनट में वहां पे पूरा सर्चर यानी पूरा वो सिल जाता है येलो या ग्रेनिश स्ट्रक्चर वहां पे आ जाता है थोड़ा सा वो पोर्शन में खींचता है राइट बट वहां पे वो सिल हो जाता है किसकी वजह से ये सेल प्लेटलेट्स की वजह और कई बार आप देखोगे कि वहां पे अगर वो ज्यादा चोट है आपको सो यू विल सी के पस यानी एक गुजराती टर्म इज परु निकलो राइट सो व्हाट इज दैट सम ऑफ द रीजन फ्रॉम द ब्लड प्लाज्मा विल कम आउट प्लाज्मा लिक्विड फॉर्म है
प्लस में समथिंग लाइक कि हमारे पास पिज्जा है, पिज्जा बेस है, ठीक है, फिर हमारे पास जलेबीनोज है, जो भी आपका टॉपिंग है वेजिटेबल्स, ओनियन, टमाटो, कॉर्न, जो भी है, अगर मैंने ये डायरेक्टली इसके ऊपर रख दिया और फिर मैंने बेक करने के लिए डाला, है ना, ये वेजिटेबल जरूरी नहीं कि उसके साथ चिपके, इसलिए हम क्या करते हैं, चीज और सॉस ऐड करते हैं, है ना, क्योंकि ये लिक्विड है तो आपके इस टॉपिंग को चिपका लेगा। अगर मेरे पास ब्रिक्स है पर मेरे पास सीमेंट नहीं है तो वो कुछ काम का है नहीं, राइट। तो वैसे प्लाज्मा क्या करेगा, ये तीनों सेल को होल्ड करके रखे ब्लड के अंदर, फाइन, इतना समझ में आया आपके ऊपर भी? यस मैम। ओके यस मैम। फाइन, सो नेक्स्ट पोर्शन लेते हैं। आरबीसी से स्टार्ट कर, ब्लड का फर्स्ट पार्ट यानी रेड ब्लड सेल, ब्लड के अंदर है, सो ब्लड कौन सा, रेड ब्लड सेल, फाइन, ब्लड सेल। अब क्योंकि रेड कलर है तो कोई तो रिस्पॉन्सिबल होगा इसके लिए, जैसे क्लोरोफिल है वो रिस्पॉन्सिबल है ग्रीन कलर, ठीक है, अगर मैं बोलूं एशियन पेंट का मुझे कलर करवाना है तो मुझे अलग अलग पिगमेंट्स के चार्ट दे, ग्रीन में भी मुझे वैरायटीज देंगे, है ना, पिंक में वैरायटी देंगे, जो भी कलर करवाना है वैरायटी चार्ट दे, वैसे पिगमेंट यानी क्या, कलर ही है उसका मतलब, राइट, बट बायोलॉजिकल टर्म्स में हम अगर यहाँ पे बात करें तो व्हाट इज इट, रेड कलर स्पेसिफिकली रेड ब्लड सेल्स आर डिस्क shape structure, yani aap jo wo plate ek plastic ki khelte na hawa mein aise so right, kuch aisa structure hota hai iska rbc ka, ab ye jo structure hai wo kyun aisa hai, this structure of rbc it's related to what, dense structure, dense, theek hai, dense samajhte ho na, ab inka function kya hai, pehle wahi se start, function of RBC is that carry oxygen, हमने oxygen कहाँ से लिया, पहले तो nostrils अंदर लिया, windpipes अंदर जाते हुए lungs में पहुंचे, अब lungs में पहुंचने के बाद ये यहाँ तक रखते हुए now one important point, function of circulatory system, उनका काम क्या है, circulation के अलावा, circulation किस चीज का करेंगे, oxygen, कार्बन डाइऑक्साइड, वेस्ट मटेरियल, न्यूट्रिएंट्स, या फिर क्या बच गया, वाटर, जो कोई गैसेस मॉलिक्यूल्स है रिलीज, वो इन सब का ट्रांसपोर्टेशन, राइट, बट अगर वो डाइजेशन यानी डाइजेशन के बाद अगर न्यूट्रिएंट्स ले रहा है तो कैसे ले रहा है, अगर ऑक्सीजन लेके कार्बन डाइऑक्साइड रिलीज कर रहा है तो वो कैसे कर, राइट, तो हम स्टार्ट करेंगे सबसे पहले ट्रांसपोर्टेशन ऑफ ऑक्सीजन और कार्बन डाइऑक्साइड, है ना, दोनों साथ में ही होगा, जब आप ऑक्सीजन लोगे उसी टाइम में कार्बन डाइऑक्साइड रिलीज भी होगा, वैसे ही फूड, फूड ही आप बोल सकते हो न्यूट्रिएंट्स, राइट, और वेस्ट मटेरियल, ये चीज ट्रांसपोर्ट होती है, ये हमें पता है, और लंग्स में लास्ट हमने कौन से लंग्स का मेरे को हेल्दी को है, सेटलाइट स्ट्रक्चर, ऐसे स्ट्रक्चर से बने हैं लंग्स के, सेल कैसे बने, एग्जांपल मैंने वो दिए थे एमेजोन, जिसमें रैप अप एमेजोन करता है, वो जो बबल्स वाले राइट, कुछ ऐसे स्ट्रक्चर होते हैं लंग्स के अंदर, राइट, अब ये लंग्स किससे जुड़ी हुई है, आर्टरीज एंड वेन्स, आपके टेक्स्ट बुक में ओपन करो डायग्राम, एक आपको कलर दिखेगी ब्लू कलर की और एक दिखेगी आपको रेड कलर, है ना, सबसे पहला चैप्टर में सबसे पहला जो ह्यूमन बॉडी दिया है यहाँ पे, पेज नंबर कौन सा है, 11.1 पेज नंबर पे ह्यूमन बॉडी वाला डायग्राम है, वहां पे रेड कलर की आर्टरीज है और ब्लू कलर की वेन्स है, आई विल एक्सप्लेन व्हाट इज इट, है ना, यानी यहाँ पर ब्लू कलर है वो कार्बन डाइऑक्साइड लेके जा रहा है जो कि वेस्ट मटेरियल, और रेड है वो ऑक्सीजन लेके जा रहा है, सो जिस टाइम पे आप ऑक्सीजन अंदर ले रहे हो उसी टाइम पे के कार्बन डाइऑक्साइड लंग्स को देगी, लंग्स किससे देंगे वापस, विंड पाइप को, विंड पाइप से नोस्ट्रिल से वो बाहर चली गई, और जो हमने नोस्ट्रिल से अंदर ऑक्सीजन लिया था ये ऑक्सीजन आर्टरीज बाकी जितने भी बॉडी सेल्स है उनको सप्लाई करेगी, समझ में आ रहा है, बट वो कैसे सप्लाई करेगी, ऑब्वियसली हम रेस्पिरेटरी सिस्टम पे फोकस, ऑल दी सिस्टम्स आर कनेक्टेड और रिलेटेड,
है ना, ऐसा तो नहीं है ना कि देखो हमारे घर में दो सिस्टम हमेशा रहे, कोई भी रूम क्यों ना हो, वेदर इट्स अ किचन, वेदर इट्स अ बेडरूम, वेदर इट्स अ हॉल, इलेक्ट्रिक वायर्स हो गए और किचन और टॉयलेट बाथरूम में वाटर पाइपलाइन सिस्टम हो, वैसे ही पूरे बॉडी में ये सर्कुलेटरी सिस्टम होगी और दूसरी कौन सी होगी, नर्वस सिस्टम होगी, ये क्लियर है। तो जैसे कि अगर हम लंग्स की बात कर रहे थे तो लंग्स भी कनेक्टेड होगी आर्टरीज और वेन्स से, अगर डाइजेशन की बात करो तो वो भी कनेक्टेड होगी आर्टरीज वेन्स से, क्योंकि हमें न्यूट्रिएंट्स वहां से लेने हैं और वेस्ट मटेरियल रिलीज करवाना है, ये समझ में आया मैडम। अगर आइस की बात करें तो आइस भी कनेक्टेड है आर्टरीज और वेन्स से, क्योंकि ब्लड सप्लाई करता है ना, ब्लड अगर किसी सेल को नहीं मिलेगा, क्यों ब्लड नहीं मिलेगा, बिकॉज ब्लड इज गोइंग टू कैरी ऑक्सीजन, ब्लड में स्पेसिफिक कौन ऑक्सीजन कैरी कर रहा है, रेड ब्लड सेल। ओके, कमिंग बैक टू द पॉइंट वंस अगेन, हम आरबी से डिस्कस करते हैं। ओके, ये बीच में क्यों लिया, ताकि समझ में आए कि ये सारी चीजें कनेक्टेड है, ठीक है। अब आरबीसी का स्ट्रक्चर पहले समझ में आया, बट आरबीसी इज मेड अप ऑफ, इट्स कंसिस्टिंग ऑफ व्हाट, रेड पिगमेंट एंड दैट इज नोन एज हीमोग्लोबिन, जिसका शॉर्ट फॉर्म लिखा जाता है कैपिटल एच स्मॉल बी, हीमोग्लोबिन, है ना। कई बार जब हम ब्लड रिपोर्ट करवाने चाहते हैं तब हमारा हीमोग्लोबिन उसमें लिखा होता है ना, वो आपका हीमोग्लोबिन किसकी वजह से लिखा जाता है वहां पर, ये दिखाने के लिए कि अगर हीमोग्लोबिन, हीमोग्लोबिन इज स्पेसिफिक पॉइंट और इट्स गोइंग टू कैरी ऑक्सीजन, हमें पता था कि ऑक्सीजन लेते हैं पर ये नहीं पता था कि ब्लड कैरी, ब्लड में भी कौन स्पेसिफिकली, आरबीसी, आरबीसी भी किससे बना है, हीमोग्लोबिन, हीमोग्लोबिन कैरी करता है ऑक्सीजन, आज हमें पता चल गया एज अ साइंस स्टूडेंट, राइट। अब समझ लो कि अगर हीमोग्लोबिन आपके बॉडी में ज्यादा नहीं, अगर मेरे पास 20 चेन्स है पिज्जा की, ठीक है, 20 अलग अलग जगह पे अगर मैं पिज्जा बना रही हूँ और मेरे पास डिलीवरी पर्सन है सिर्फ दो, इज इट गोइंग टू वर्क, नहीं, हर जगह पे वो पहुंच नहीं पाएंगे क्योंकि कम है, राइट। वैसे अगर मुझे ऑक्सीजन सप्लाई कर रहा है मेरे बॉडी पार्ट में पर मेरे पास हीमोग्लोबिन कम है, ऑक्सीजन क्या है, आपका जो प्रोडक्ट है पिज्जा जो आपको डिलीवर करना है, और ये कौन है हीमोग्लोबिन, आपका डिलीवरी बॉय है ना, यहाँ पे व्हीकल है जिसके ऊपर, यानी ये व्हीकल है, ये आपका डिलीवरी बॉय है और ये आपका पिज्जा है, ठीक है। तो अगर हीमोग्लोबिन ही कम है सो इज इट पॉसिबल फॉर मी टू ट्रांसपोर्ट सफिशियंट अमाउंट ऑफ ऑक्सीजन, और अगर सफिशियंट अमाउंट ऑफ ऑक्सीजन बॉडी में नहीं मिला, किसी भी सेल को नहीं मिला, सो इट्स क्वाइट डिफिकल्ट फॉर अस, वहां पे बहुत अलग अलग सिचुएशन होती है, उसमें से एक है एनीमिया, एनीमिया मीन्स लॉस ऑफ ब्लड, जनरली लिखा जाता है फीमेल लॉस ऑफ ब्लड, दैट यू विल स्टडी इन एथ साइंस, ओके। और अगर ब्लड ना हो तो वीकनेस आती है, उतना तो आपको पता ही है ना, क्यों वीकनेस आ जाती है, बिकॉज एट दी एंड ब्लड कम है, मतलब क्या काम किया, आरबीसी रेड ब्लड सेल कम है, यानी कि हीमोग्लोबिन कम, हीमोग्लोबिन कम है तो अगर आपके पास वो डिलीवरी सिस्टम ही नहीं है तो कौन उसको ट्रांसपोर्ट कर पाएगा ऑक्सीजन, इवन दो आप लोगे ऑक्सीजन बट वो आपके बॉडी के सेल्स तक नहीं पहुंच पाएगा, सिंपल है मैडम, इसको ऐसे ही याद रखना, ठीक है। ये अगर आपका व्हीकल है, RBC का काम क्या है, RBC के ऊपर ऑक्सीजन कैरी किया जाता है, ठीक है, RBC में स्पेसिफिकली कौन, हीमोग्लोबिन, ओके। अब इसको अगर हम डिवाइड करें, जैसे मैंने आपको पहले बताया था, जैसे गुजराती सब्जेक्ट में आप संधि छुट्टी पाड़ो, राइट, अगर कोई कॉम्प्लिकेटेड वर्ड है तो उसको ब्रेक डाउन कर लेंगे, तो यहां पर ये हीम, हीम का मतलब है आयरन, ठीक है, हीम यानी हीम का मतलब है आयरन, आयरन, ग्लोबिन, ग्लोबिन यानी एक प्रोटीन है, ग्लोबिन प्रोटीन है, जनरली ग्लोब का मतलब क्या होता है बेटा, गोला, ग्लोबुलर प्रोटीन है, ठीक है, ये हो गया आपका प्रोटीन, तो आयरन प्लस प्रोटीन इससे बना है आपका हीमोग्लोबिन। अब आपको ये भी पता चल गया हीमोग्लोबिन किससे बना है, मैंने क्या बताया था बेटा कि कोई भी पार्ट बॉडी में या फिर फूड में हमने डिवाइड किया था कार्बोहाइड्रेट, फैट एंड प्रोटीन से बना, राइट, या फिर एक्स्ट्रा अगर बोले तो वाटर, मिनरल्स और डाइटरी फाइबर्स, ठीक है। अब यहाँ पे बोले तो आयरन,
वो क्या है, कैल्शियम। ओके, अब आयरन की कमी होगी बॉडी में तब हीमोग्लोबिन नहीं बन पाएगा, क्योंकि हीमोग्लोबिन इज मेड अप ऑफ व्हाट, आयरन प्लस ग्लोबुलर प्रोटीन। प्रोटीन होगा बट आयरन नहीं होगा तो हीमोग्लोबिन बन पाएगा नहीं, अगर हीमोग्लोबिन नहीं है तो ऑक्सीजन ज्यादा कैरी नहीं कर पाएगा। सिंपल है, यहाँ तक कोई डाउट है पहले? नो मैम। नॉट एविडेंट, नहीं। ओके, ये लिखना है तो लिख ले। फाइन, आरबीसी इज मेड अप ऑफ, आरबीसी इज कंसिस्टिंग ऑफ रेड पिगमेंट्स, वो कौन से है, हीमोग्लोबिन। हीमोग्लोबिन का फंक्शन क्या है, तो कैरी ऑक्सीजन है ना, और कहाँ पे कैरी करके लेके जाना है, बॉडी सेल्स के पास। फाइन, अब बॉडी सेल इनका क्या करेंगे, बट वो भी तो जानना पड़ेगा ना, बॉडी सेल ऑक्सीजन का क्या करेगा, एक सेल को सपोज ऑक्सीजन डिलीवर हुआ है, ठीक है, अब ये ऑक्सीजन किसमें हेल्पफुल है, टू ब्रेक डाउन अवर फूड इनटू एनर्जी, ये याद है बेटा। ऑक्सीजन क्यों यूज होता है, हमने रेस्पिरेशन में स्टडी किया है, ऑक्सीजन विल बी हेल्पफुल टू ब्रेक डाउन फूड इनटू देयर स्मॉलर कंपोनेंट्स, कौन से कंपोनेंट, कार्बोहाइड्रेट, फैट, क्योंकि फूड किससे बना है, दिस इज इट, प्रोटीन, मिनरल्स, डाइट्री फाइबर्स, वाटर, जो भी, ठीक है, और फिर ये वाले मॉलिक्यूल्स एब्जॉर्ब होंगे फर्दर फंक्शन। ओके, तो ऑक्सीजन इज हेल्पफुल टू ब्रेक डाउन फूड इनटू एनर्जी एटीपी। फाइन, अगर ऑक्सीजन ही नहीं मिलेगा तो आगे क्या क्वेश्चन होगा, या यहाँ तक क्लियर है? ओके, यहाँ पे कोई डाउट है बेटा, जो लोग यहाँ पे बैठे हैं? नो मैम। डाउट्स, ओके फाइन, अब ये अगर क्लियर हो गया तो आगे बढ़े। यस मैम, बेटा ये नोट कर लेना, ठीक है, फिर ये मत बोलना मैम आपको दिखाया था। ओके, हमेशा साइंस के अंदर एक चीज ध्यान में रखना, मैंने आपको पहले भी बताया था एक चीज, कि प्रीफिक्स सफिक्स जो होते हैं ना, या फिर बड़ा कोई कॉम्प्लिकेटेड वर्ड हो सके तो ब्रेक डाउन करो, ब्रेक डाउन ना हो तो ये जानने की कोशिश करो कि वो कॉम्प्लिकेटेड वर्ड किससे बना, जैसे हमने देखा कि हीमोग्लोबिन किससे बना, ठीक है, तो समझ में आया कि क्यों ऐसा बोला जाता है कि आपके खून की कमी है, अब खून की कमी है तो खून में तो चारों चीजें हैं, क्या क्या, आरबीसी, डब्ल्यूबीसी, प्लेटलेट्स एंड राइट, और चारों में से चारों की जरूरत हमने अभी या डिस्कस किया कि नहीं, सिर्फ आरबीसी डिस्कस किया है, खून की कमी यानी शक्ति क्या है, अब जब आपका ब्लड रिपोर्ट होता है, ये ब्लड रिपोर्ट के अंदर एक रेंज दी जाती है, ठीक है, यहाँ पे लिखा होगा आरबीसी तो यहाँ पे कुछ रेंज लिखी होगी, अगर वो नॉर्मल नहीं होता है तो स्कोर नहीं किया जाता कि आपकी रेंज आइदर कम है या बहुत ज्यादा है, ज्यादा है सिर्फ डब्ल्यूबीसी में चांसेस है, जब फीवर आता है तब डब्ल्यूबीसी बढ़ जाता है व्हाइट ब्लड सेल, क्यों, वो हमारा नेक्स्ट सेशन, मतलब नेक्स्ट पॉइंट है, ठीक है। आरबीसी क्लियर है, फंक्शन क्या है, रेड ब्लड सेल का टिपिकल कलर किससे मिलता है, रेड ब्लड सेल, और उसका काम मेन फंक्शन क्या है, कैरी ऑक्सीजन। ओके फाइन, सेकेंड पार्ट ले लेते हैं, अच्छा इसके साथ एक और भी चीज है पर वो बाद में डिस्कस करते हैं, नेक्स्ट पार्ट है डब्ल्यूबीसी का मतलब है व्हाइट ब्लड सेल्स, राइट, व्हाइट ब्लड सेल, तो क्या इसका कलर व्हाइट होगा, हाँ कुछ ऐसा ही है बट रेड तो नहीं, राइट, इससे बहुत सारे अलग टाइप्स है जो हम अभी स्टडी नहीं करते, पर इसका फंक्शन पहले फंक्शन से स्टार्ट, अगर अफगानिस्तान, तालिबान, पाकिस्तान किसी ने भी हमारे अंदर एंटर किया तो हमारे डिफेंस सिस्टम अलर्ट मोड पे आ जाएगी, अगर वो कुछ करेंगे तो सामने हम भी रिस्पॉन्ड करेंगे, अगर हमारे बॉडी में बैक्टीरिया घुसा है तो हमारी बॉडी रिस्पॉन्ड करेगी या नहीं करेगी, डेफिनेटली करेगी रिस्पॉन्ड, वहां पे कौन फाइट करने जा रहा है, व्हाइट ब्लड सेल, ठीक है, व्हाइट ब्लड सेल मतलब मेन फंक्शन क्या है, सोल्जर्स ऑफ अवर बॉडी, ठीक है, दो और भी चीजें आप स्टडी करोगे, जैसे कि कोरोना टाइम में जो सबको पता चलता है एंटीबॉडी, इसका शॉर्ट फॉर्म लिखा जाता है कैपिटल ए स्मॉल बी, और दूसरा वर्ड है एंटीजन, एजी, एंटीजन का साइंटिफिक मतलब होता है, यानी साइंस में मतलब होता है कि कोई फॉरेन पार्टिकल अगर हमारी बॉडी पे जा रहा है, जैसे कोई फॉरेन पर्सन, अगर फॉरेन पर्सन यानी कोई किसी कंट्री से, जैसे कोई अटैक कर रहा हो, राइट, तो अगर पाकिस्तान से उनके डिफेंस या फिर गलती से उनका ड्रोन हमारे यहाँ पे आ, तो वो तो कोई नॉर्मल बात तो है नहीं, राइट, तो एंटीजन यानी फॉरेन पार्टिकल, ठीक है, एंटीबॉडी यानी
इसके अंदर एंटर होने से हमारी बॉडी कुछ रिस्पॉन्स देगी, तो वो कौन से फॉर्म में रिस्पॉन्स देगी? एंटीबॉडी के फॉर्म। ये समझ में आ रहा है पहले? ये जो आप स्टडी करोगे इम्यूनोलॉजी, यानी हमारी इम्यूनिटी कितनी अच्छी है, वो इम्यूनिटी इम्यूनिटी बहुत बार हमने स्टडी किया है, राइट, सुना है इस बार। ये साइड पे रखते हैं, अब ये पॉइंट पे वापस आते हैं, व्हाइट ब्लड सेल। यानी कि अगर समझ लो कि डेंगू या फिर कोरोना या फिर नॉर्मल वायरल फ्लू से ही स्टार्ट करते हैं, नॉर्मल वायरल फ्लू में क्या हो रहा है? फीवर, फीवर आता है वायरल फ्लू, यानी नाम ही क्या है, वायरस की वजह से वायरल। जरूरी नहीं कि वो कोरोना ही हो, आपको पता है बहुत सारे टाइप्स इस सेंटर में वायरस की स्टडी करो, राइट। वायरल फ्लू 4 दिन तक कॉमन है, कितनी भी मेडिसिन ले रहा हो वो जाएगा नहीं, ठीक है। अब उससे भी हमें फीवर क्यों आता है? क्योंकि आपके व्हाइट ब्लड सेल वहां पे शहीद हो गए, शहीद हो रहे हैं, मतलब क्या, जितने है उसमें से उनके सामने वो लड़ रहे हैं, अगर वो डोमिनेट वायरस करेगा तो ये किल हो जाएगा, ठीक है। अब उस टाइम पे बॉडी ज्यादा व्हाइट ब्लड सेल बनाती, तो जब आप ब्लड रिपोर्ट निकल पाओगे तो इसकी मेन कैसी होनी चाहिए? डेथ। वो अच्छा रिस्पॉन्स है बॉडी, फीवर आना इज अ गुड थिंग, है ना, मैं क्या बोल रहे हो, बट फीवर आना इज अ साइन कि जब व्हाइट ब्लड सेल्स ज्यादा बताते हैं सो योर बॉडी इज फाइटिंग, है ना, वो फाइट कर रही है अगेंस्ट व्हाट, कोई भी फॉरेन पार्टिकल हो सकता है, वायरस हो सकता है, बैक्टीरिया हो सकते हैं, बाकी कोई जर्म्स हो सकते हैं, ठीक है, ये सारी चीजें हो सकती, समझ में आया। इसके अगेंस्ट हमारी बॉडी ने अपनी डिफेंस सिस्टम आर्मी रखी हुई, ओके, और उसमें से है ये व्हाइट ब्लड सेल, उनका काम क्या है, फाइट। क्यों वो ब्लड में प्रेजेंट है? क्योंकि बहुत सारी चीजें ब्लड में एंटर होके ही सर्कुलेट होगी, अगर बैक्टीरिया भी एंटर हो रहे हैं, फंजाई भी एंटर हो रही है, या फिर वायरस एंटर हो रहा है, तो उसको कहीं पे पहुंचने के लिए हमारे सर्कुलेटरी सिस्टम में ही आना पड़ेगा, आया ना बेटा, सर्कुलेटरी सिस्टम ही है जहां से वो फ्लो, अगर उनको जाना है तो कोई रोड से लेने पड़ेंगे ना, राइट। टेररिस्ट अगर एंटर हो रहे हैं वो रोड पर लेगी, राइट, तो इसलिए ब्लड के अंदर ये सेल्स मिलते हैं। व्हाइट ब्लड सेल क्लियर है? अभी तो सिर्फ फंक्शन और स्टडी। हाँ, ये सेल का स्ट्रक्चर कैसा है? नॉर्मल सेल की डिस्क शेप नहीं है, नॉर्मल सेल है। उसमें जो टाइप्स है उसमें न्यूक्लियस अलग अलग टाइप के हो सकते हैं, उसके बेसिस के ऊपर उसको नाम दिए गए हैं जो अभी स्टडी नहीं है, राइट। नॉर्मल सेल ही है व्हाइट ब्लड सेल, न्यूक्लियस के शेप के मुताबिक अगर वो डबल है कुछ ऐसे है, राइट, तो उसको नाम दिया गया वो वाला व्हाइट ब्लड सेल को जो आप फाइव सकते हैं, ओके। अब थर्ड पॉइंट पे आ गए, दैट इज क्या है थर्ड पॉइंट, प्लेटलेट्स। प्लेटलेट्स का काम इससे भी ज्यादा इंटरेस्टिंग है ना, पूरी टीम देखो ब्लड के अंदर पूरी टीम कैसे भरी पड़ी है, है ना, जैसे आपके एक ही टीचर सारे सब्जेक्ट्स नहीं पढ़ा, राइट, वैसे यहाँ पे सारे सर के फंक्शन से अलग, राइट। तो हमारा नेक्स्ट टर्म क्या बेटा, प्लेटलेट्स। अब प्लेटलेट्स का पहला शेप शेप के साथ उसका फंक्शन राइट, यानी ये कुछ स्पिंडल शेप का, स्पिंडल यानी जैसे बोलते हैं जैसा शेप होता है, कुछ ऐसे शेप का है। अब इसका शेप ऐसा क्यों, कोई तो रीजन होगा, साइंटिफिक रीजन ही होगा, कई बार जरूरी भी नहीं है कि साइंटिफिक, ये साइंटिफिक रीजन क्यों, क्योंकि अगर मुझे यहाँ पे करना राइट, तो मुझे सर्जर यानी वहां पे सिलना पड़ेगा वो पोर्शन, अगर ये मेरा कट स्किन के ऊपर ये कट, ये वाला कट पोर्शन, ठीक है, तो मुझे इतना सिलना पड़ेगा, ये सिलने के लिए हम जल्दी क्या कहते हैं, सुई धागा, ठीक है। देखो नेचर में भी बहुत सारे एग्जाम्पल्स ऐसे हैं, आप देखोगे जैसे हेलीकॉप्टर जो हमने डिजाइन चुराई है, कहाँ से चुराई है, एक हेलीकॉप्टर को नेचर वाला भी अभी बहुत सारे फ्लाई कर रहे हैं, अगर आपको पता हो तो खेत के ऊपर हेलीकॉप्टर स्टाइल है, पता है बेटा, यस, ठीक है। वो सारे डिजाइन जो हमने दिए हैं बहुत सारे हैं, वो हम बाद में कभी डिस्कस करेंगे, बट ये जो स्पिंडल फाइबर है, जस्ट अ सेकंड, इनका काम क्या है, अब आपकी भी स्किन है, स्किन के 7 लेयर्स के नीचे क्या बह रहा है, ब्लड है ना, ब्लड है, राइट। अब ब्लड के साथ ये प्लेटलेट्स भी आगे बढ़ रहा है, आरबीसी भी है, फिर क्या है, व्हाइट ब्लड सेल भी है, और प्लाज्मा तो लिक्विड ही है, राइट। तो ये प्लेटलेट्स जहाँ पे कट होगी वहां पे धीरे धीरे बहुत सारे प्लेटलेट्स जमा हो जाएंगे, राइट, और इसको सील कर लेंगे, ओके। तो जो ब्लड है वो कंटिन्यूअसली बाहर फ्लो नहीं करेगा,
बट ये डिजीज ऐसा है जिसके अंदर ये कट फिल नहीं हो पाती क्योंकि उनके पास प्लेटलेट्स, या फिर एक और भी चीज है जिसमें रेड ब्लड सेल का शेप पूरा ऐसा बन जाता है, ऐसा शेप बन जाता है। अब इस केस में भी ये पूरा अलग है, सिकल सेल यानी सिकल यानी क्या, ताकड़ है ना, सिकल सेल एनीमिया यानी क्या, एनीमिया यानी लॉस ऑफ ब्लड। यहाँ पे रेड ब्लड सेल तो है बट कैसे जो काम के नहीं, राइट। अब यहाँ पर ये सेल नहीं होगी तो कंटिन्यूसली ब्लड लॉस होगा बॉडी में से, अगर पूरा ब्लड खाली हो गया तो डेंजरस बॉडी में, है ना। सो इसलिए उस टाइम पे आर्टिफिशियली बाहर से प्लेटलेट्स चढ़ाए जाते हैं। प्लेटलेट्स से मेरा आपने इस बार सुना होगा कि बहुत सारे लोगों को बहुत सारे डिजीज में प्लेटलेट्स चढ़ाए गए, राइट। प्लेटलेट्स याद है, थैंक यू, अगर किसी को हुआ हो और इसके प्लेटलेट्स कम है या फिर आप देखोगे तो ये सारी चीजों में प्लेटलेट्स या फिर सेल्स फंक्शन क्या करते हैं, टू सील दैट नॉर्मल हम अभी ऐसे फंक्शन करते हैं, फाइन। समझ में आया या डाउट है, जल्दी अगर जा रहा हो तो बता दे। मैम सीकल मतलब, सॉरी सीकल मतलब, अच्छा सीकल यानी कुछ ऐसा, जब फार्मिंग करते हैं ना, फार्मर्स फार्मिंग करते हैं उस टाइम पे अगर मैन्युअली वो चॉप करना तो वो कैसा होता है, कुछ ऐसा याद है ना, अगर किसी के पास खेत या विलेज विजिट किया होगा तो पता होगा गुजराती वर्ड इज दातड़, है ना, जिसे हम जो भी रेडीमेड क्रॉप है उसको चॉप करते हैं तो ब्लड का रेड ब्लड सेल का शेप ऐसा हो जाता है, इसलिए उसको सिकल सेल एनीमिया बोलते हैं। एनीमिया तो मैंने पहले ही बताया क्या है, राइट। समझ में आया? यस। अगर जल्दी जा रहा हो तो बता दे। प्लेटलेट्स के बाद लास्ट क्वेश्चन कौन सा होता है, प्लाज्मा, ठीक है। प्लाज्मा इज अ लिक्विड मटेरियल, फ्लूइड। फ्लूइड किसको बोलेंगे, व्हाट्स द डिफरेंस बिटवीन लिक्विड एंड फ्लूइड। लिक्विड यानी टोटली वाटरी होगा, जैसे कि वाटर। फ्लूइड यानी क्या, उसके अंदर कुछ और भी सब्सटेंसेस होंगे तो कंप्लीटली हम वाटरी नहीं बोल सकते। ये फ्लूइड पैक आपके येलो जैसा, ये येलो कलर का होता है, ठीक है। और सबसे ज्यादा उसमें क्या होता है, पानी, ऑलमोस्ट 90, मोर देन 90% ऑफ वाटर। और इसके अलावा उसमें कुछ प्रोटीन्स, कुछ एंजाइम्स होते हैं, राइट। समझ में आया? प्लाज्मा का फंक्शन क्या है, व्हाट्स द फंक्शन ऑफ प्लाज्मा। थोड़ा कोई भी रेडी करना स्टार्ट करो ना, प्लाज्मा नहीं दे रहा। हाँ मैंने कुछ बोला ही नहीं तो कैसे सुन गया। आपके टेक्स्ट बुक में प्लाज्मा है ही नहीं, नो इश्यू, बट इट्स अ पार्ट ऑफ ब्लड, ओके। फोर्थ पार्ट ऑफ ब्लड प्लाज्मा है, लिक्विड है, जिसके अंदर 60% मोर देन 90% वाटर ही होता है और बाकी के सारे एंजाइम्स प्रोटीन्स होते हैं। उनका फंक्शन क्या है, प्लाज्मा का फंक्शन क्या है, टू होल्ड दिस ऑल द सेल्स। अभी के लिए बस इतना रहा, फाइन। समझ में आया बेटा? तो हम आप और वो क्या है, पहले हमें सेल समझ में आगे ब्लड किससे बना, कौन सी सेल से, ठीक है। अब ब्लड को सप्लाई करने के लिए हमें क्या चाहिए, पाइपलाइन सिस्टम। तो तीन कौन सी हमने देखी, पाइपलाइन वर्ड तो यूज नहीं कर सकते तो इसलिए हम देखेंगे आर्टरीज, वेन्स एंड कैपिलरीज, तीन पार्ट, ओके। अब घर में फ्रेश वाटर आने की पाइपलाइन आ जाती है आपके पास, है ना, उसमें फ्रेश वाटर जा रहा है तो आर्टरी का कलर कैसा है, रेड। एक बार जब आपने यूज कर लिया किचन सिंक सपोज यूज किया, वहां से पानी आ रहा है, आपने हैंड वॉश कर लिया, वेजिटेबल वॉश किए और वो पानी चला जाएगा क्योंकि वो गंदा हो चुका है, उसके साथ क्या मिक्स हो चुका है, वेस्ट मटीरियल, और वो जाएगा सेम पाइपलाइन से नहीं जाएगा, है ना, वो दूसरी पाइपलाइन से जाएगा, यानी किससे, किससे जाएगा, वो सीवेज सिस्टम से, सीवेज यानी गटर लाइन,
ठीक है, उसमें गंदा पानी जा रहा है और डार्क कलर, और कैपिलरीज मैंने आपको बताया तीन है जिससे स्ट्रक्चर होता है ना, जिस जगह पे आर्टरीज और वेन्स, क्योंकि वो थोड़े थिक, आर्टरीज जो है वो थिक वॉल, थिक वॉल मींस व्हाट, ऐसे ये थिक हो गया फाइन, और कैपिलरीज है वो बहुत पतले हैं फाइन, यहाँ पे ये थिक होने की जरूरी है, अगर पाइपलाइन सही मटीरियल से मोटी नहीं है, थिक नहीं है, तो वो पूरी बर्स्ट हो सकती है, अगर अंदर ज्यादा प्रेशर है तो बर्स्ट हो सकती है, इसलिए वो थिक वॉल्ड है फाइन, और वो कैसा ब्लड कैरी कर रही है, ऑक्सीजन रिच, आर्टरीज आर कैरिंग ऑक्सीजन रिच ब्लड, यानी इसको हम बोलेंगे ऑक्सीजनेटेड, ऑक्सीजनेटेड मतलब क्या, जो ऑक्सीजन कैरी कर, प्योर ऑक्सीजन विच प्योर ब्लड से पास होता है, ये क्या कैरी कर रही है, कार्बन डाइऑक्साइड, तो इसको हम क्या बोलेंगे, डी ऑक्सीजन, डी का मतलब क्या है, डिटेच, इट्स नॉट देयर, व्हाट इज नॉट देयर, ऑक्सीजन इज नॉट देयर, बिकॉज इट्स कैरिंग व्हाट, इट्स कैरिंग ऑक्सीजन राइट, इट्स कैरिंग डी ऑक्सीजनेटेड मतलब इट्स कैरिंग कार्बन डाइऑक्साइड, एंड दैट्स व्हाई द कलर इज ब्लू, क्योंकि वहां पे क्या नहीं है, ऑक्सीजन, ये क्या लेके जा रहा है, कैपिटल, हमारे रेस्पिरेटरी ट्रैक्ट का बेस्ट मटेरियल क्या है बेटा, कार्बन डाइऑक्साइड, और इंपॉर्टेंट मटेरियल क्या है, ऑक्सीजन, समझ में आ गया, ऑक्सीजन मेन समझ में आ गया, यस मैम, ओके, अब कैपिलरी का काम क्या, उस जगह पे ब्लड पहुंचाना जहां पे बड़ी आर्टरीज एंड वेन्स नहीं पहुंच पाती, वहां पे कैपिलरीज ब्लड सप्लाई, बस नया बात, ठीक है, कैपिलरीज यानी कुछ ऐसा है, सबको क्या करें, यहाँ पे आर्टरी को सपोज ये आर्टरीज है, अब अगर यहाँ पे ये आर्टरी है मेन आर्टरी, ठीक है, अब अलग अलग जगह पे बॉडी पार्ट में ब्लड पहुंचा, वो ब्रांच पे डिवाइड हो जाएगी, फर्स्ट ब्रांच सेकंड ब्रांच थर्ड ब्रांच, ये जाएगी ईयर्स की तरफ, ये जाएगी हेड की तरफ, है ना, ये जाएगी नोज की तरफ, ऐसे, तो ये जो डिवाइड हो रही है उसको कैपिलरीज मान लो, वो धीरे धीरे आगे बढ़ती छोटे, जैसे ट्रीज की ब्रांच कैसे होती है बेटा, ये मेन ब्रांच है और फिर वो ब्रांच में डिवाइड होगी, फर्दर वो भी छोटी सी ब्रांच में डिवाइड होगी, सिंपल, यस बेटा, यहाँ तक रखे तो फिर, यस मैम, यस मैम, यस बेटा, ये स्टैंडर्ड 7 का है, ये स्टैंडर्ड 7 है, यस, स्टैंडर्ड 8 का होगा वो, ओके, स्टैंडर्ड 7 बेटा आपका, हाय मैम, क्या स्टैंडर्ड 7 लीव कर सकते हो बेटा, बाय मैम, बाय मैम, थैंक यू मैम, बाय, बाय मैम, बाय मैम, गुड इवनिंग मैम, गुड इवनिंग, इवनिंग मैम, यस बेटा, गुड इवनिंग, गुड इवनिंग मैम, यस बेटा, गुड इवनिंग, एक मिनट जस्ट मुझे एक चीज कंफर्म कर लेने दो, फिर वी विल स्टार्ट, ओके,
ओके फाइन. सो हम लोग स्टडी कर रहे थे रिप्रोडक्शन इन एनिमल्स, हम वही कंटिन्यू करेंगे. हमने ऑलरेडी फर्टिलाइजेशन तक फिनिश किया था. राइट ओके मैम, आज मेरी साइंस की एग्जाम थी. हाँ कैसी रही बेटा? मैम अच्छी रही मैम. एक क्वेश्चन है मैम, डाउट है मेरे को मैम. हाँ जी बोलो बोलो. मैम उन्होंने पूछा था ना कि व्हाट आर प्लास्टिक्स मैम, तो उसका मैम मैंने आंसर लिखा था. आपको बोलो मैम, आप बता दे राइट या रॉन्ग. एक मिनट एक मिनट. व्हाट आर, व्हाट आर प्लास्टिक्स? प्लास्टिक्स हाँ मैम, उसी का मैंने आंसर लिखा है. तो मैम आप मैम मेरे को बता दो कि मैंने राइट लिखा है कि रॉन्ग. बिल्कुल. हाँ मैम, प्लास्टिक मैम मैंने ऐसे लिखा है, प्लास्टिक इज अ सिंथेटिक फाइबर, इट इज आल्सो मेड फ्रॉम मॉलिक्यूल्स दैट वी गेट फ्रॉम पॉलीमर्स. पॉलीमर्स आर लार्ज मॉलिक्यूल्स दैट आर मेड बाय रिपीटिंग ऑफ स्मॉलर यूनिट्स कॉल्ड मोनोमर्स. प्लास्टिक इज आल्सो पॉलीमर्स. प्रॉपर्टीज ऑफ प्लास्टिक्स, प्लास्टिक्स आर नॉन कोरोसिव इन नेचर एज दे डू नॉट रिएक्ट विद एयर एंड वाटर. प्लास्टिक्स आर नॉन रिएक्टिव विद एयर एंड वाटर बट इट रिएक्ट विद स्ट्रॉन्ग एसिड्स. Plastics are very long lasting than other materials. That's why they are used to store many day to day life things. Right. Correct hai beta. Sara sahi hai. Okay. Thank you. Fine. Okay. Yes, humne last fertilization finish kiya tha. Fertilization ke baad aage start karenge aaj. Now next is asexual reproduction start karenge. But I think I can see that bahut sare nay students bhi hai jo baaki batches se join kar rahe, right? For them I'm repeating here. बेटा हम लोग यहाँ पे रिप्रोडक्शन वाला चैप्टर स्टार्ट किया था. वी हैव कंप्लीटेड दैट टिल द पोर्शन ऑफ फर्टिलाइजेशन. ओके सो फर्टिलाइजेशन से कंटिन्यू करने वाले हैं. आई नो कि आपका बीच से ये स्टार्ट हो रहा है, बट वंस वी कंप्लीट वी विल चेक दैट इफ इट्स पॉसिबल विल कंटिन्यू विद दैट पोर्शन. ओके फर्टिलाइजेशन के बाद से हम कंटिन्यू कर रहे हैं. राइट अब फर्टिलाइजेशन का सिंपल थिंग क्या है, हमने क्या स्टडी किया कि फर्टाइल फर्टिलाइजेशन. Okay, fertilization means one egg cell will fuse with one sperm cell. And this is the egg cell, and this one is the sperm cell. Or we can say another word is reproductive cell. या फिर बोल सकते हैं gametes. है ना? In seventh cell में you already studied बेटा gametes यानी क्या reproductive cell. Okay? आपको पता ही है सेम होता है प्लांट्स में भी दैट एक सेल्स मींस फीमेल रिप्रोडक्टिव सेल विल फ्यूज विद अ मेल रिप्रोडक्टिव सेल एंड विल फॉर्म अ सिंगल सेल स्ट्रक्चर दैट इज नोन एज जायगोट. ये वाला फेज दोनों में कॉमन है, वेदर इट्स योर प्लांट्स और वेदर इट्स योर एनिमल्स. राइट और इसको क्या बोला जाता है, द प्रोसेस ऑफ फ्यूजन ऑफ एक सेल्स विद स्ट्रॉन्ग सेल्स इट्स नोन एज fertilization. Okay, this process is known as fertilization. Now there are two types of fertilization. Aapne study kiya tha internal fertilization and external fertilization. Right, internal yani agar ye fusion mother body ke andar ho raha hai, so it's an internal. Agar wo bahar ho raha hai, body ke bahar fertilization ho raha hai, so that is external. इससे पहले आपको क्या समझना पड़ेगा, fertilization क्या? I'm fine. Fertilization is a single process of fusion of male and female gametes. That's it. If it's going on or is going to take place inside the body, then it's an internal. If it's going to take place inside or outside the body, external fertilization. Okay? Internal fertilization only human beings can do. Now we'll continue with external fertilization in case of frog. And also fishes, we are also doing this external fertilization. Okay, so we'll start with first external fertilization. Now, you know that we were only single cell structure at the time of our birth. Single cell, what is the cell known as? Zygote. So right now we are multicellular body and we can identify this is Sarnik, this is Manisha, this is Prika, right? We can identify each other because our body is right now fully developed. But before, first time when
parental cells fused. At the time, we were only single cell structure, and that single cell is known as zygote. Okay. So exactly how that cell develop whole body, you know? Can't you imagine that? This is amazing thing. Can't you say that this is amazing thing? Because of only single cell, which even we cannot see with our naked eyes, will develop our human body, full human body that right now we are. Okay. So. There must be some stages, no? Directly one cell se to see the human body nahi bani. Hai na? Beech mein bahut sare stages hoge. You know that there are 9 months of pregnancy. This 9 months of pregnancy, it's a phase. Wahan pe bahut sare phases aayenge, right? And this phases, yani har ek phase mein dheere dheere human body develop hoge, right? So first phase ko hume pata chal gaya hai zygote, single cell structure. After zygote formation, this cell will further divide into 2 cells, then further into 4 cells, or 8 cells, 16 cells. ये divide होते होते next stage होगा. हमने एक video देखा था याद हो, है ना? ये divide होते होते धीरे-धीरे tissue बनेगा. Tissue यानी group of cell. ये group of cell हो गया? ये group of cell हो गया? हाँ या ना? Tissue यानी क्या बेटा? Yes, group of cell. Right? यानी एक से ज्यादा सेल बनके टिश्यू बनाएंगे. फाइन मैम, अब ये सेल धीरे धीरे ह्यूमन बॉडी डेवलपमेंट में स्टार्ट करेंगे, बट वो सीधा तो डेवलप नहीं होगा. पहले हेड बनेगा या फिर हैंड बनेंगे, राइट? तो वहां पे बहुत सारे स्टेजेस हो गए. नाउ माय पॉइंट इज दैट okay. Now, point is that while we're discussing this, during this 9 months of pregnancy, ये पूरा development होता है. But उसके starting के phase में आपको पता नहीं लगेगा कि ये actually human body develop हो रही है या नहीं. सिर्फ cell से क्या आप पता लगा पाओगे कि ये human body है? नहीं, है ना? ये कुछ ऐसा है, जैसे कि समझ लो कि कोई potter clay, इतनी सारी clay लेके बैठा, है ना? और धीरे धीरे वो काव कर उसको एक शेप देने जा रहा है. तो स्टार्टिंग में आपको पता चलेगा कि वो क्या बना रहा है? नहीं पता चलेगा, है ना? जैसे वो पूरा रेडी हो जाएगा तब पता चलेगा, या फिर थोड़ा नजदीक में हो गया तब पता चलेगा कि ये कोई आइडोल बन रही है या कुछ और बन रहा है, प्लेट या बॉटल क्या बन रहा है, राइट? लास्ट टाइम में पता चलेगा कि उसने एक मूर्ति आइडोल बनाई, राइट? पर स्टार्टिंग के फेजेस में पता चलेगा नहीं. So the word is metamorphosis. जो हम फ्रॉग के अंदर देखने वाले हैं, मेटा का मतलब है मोर देन वन. मॉर्फोसिस यानी जेनेसिस, फॉर्मेशन और डिफरेंट स्टेजेस. कैसे स्टेजेस? तो जब हम सिंगल सेल पे वहां से दूसरे स्टेज में गए, कौन सा स्टेज हमें देखा था बेटा? जाइगोट से क्या बनेगा मैम? मल्टी एम्ब्रियो. एम्ब्रियो से क्या बनेगा? फीटस. अब फीटस ऐसा स्टेज है जहां पर धीरे धीरे हैंड्स डेवलप हो गए छोटे छोटे और लिग्स डेवलप हो, है ना? तो उस टाइम पे पता चलेगा कि ये ह्यूमन बेबी है, जो कि सोनोग्राफी में दिखाया जाता है. जो भी प्रेग्नेंट वुमन है सोनोग्राफी में, वी कैन फाइंड इट आउट. यस, दैट ऑफ कोर्स वी नो दैट ह्यूमन बेबी इज देयर, बट दिस आर द स्टेजेस. कैसे आइडेंटिफाई करोगे कि ये स्टेज जाइगोट वाला है या ये स्टेज एम्ब्रियो है या फिटस है? आगे ब्लास्टुला आएगा, राइट? बहुत सारे स्टेजेस आएंगे. कैसे पता चलेगा? तो जिस स्टेज का हमें पता चले कि ये ह्यूमन बेबी डेवलप हो रहा है, दैट इज अ फिटस. एम्ब्रियो में धीरे धीरे सेल्स बढ़ रहे, और सेल्स कैसे डिवाइड होते हैं? अगर आपके पास एक डो है, डो को आपके मम्मी उसको चपाती में बनाने के लिए छोटे छोटे पोर्शन में डिवाइड कर देती है, और हर एक पोर्शन को अलग अलग चपाती में वो कन्वर्ट कर देती है, राइट? वैसे ही सेल भी डिवाइड हो, एक सेल से दो, दो से चार, आठ, ऐसे करके. अभी हमारी बॉडी बिलियंस और ट्रिलियन सेल से बनी हुई है ना? कैन यू इमेजिन? वो 9th स्टैंडर्ड में स्टडी करोगे सेल डिवीजन. मैम, मैं अभी ज्वाइन हुआ था, बोल सकते हैं कि अभी हम क्या कर रहे हैं? हाँ जी, आप अभी ज्वाइन हुए, ठीक है. हम अभी स्टडी कर रहे हैं नेक्स्ट पोर्शन आफ्टर फर्टिलाइजेशन, बोलते हैं रिप्रोडक्शन इन एनिमल्स, ठीक है.
यस मैम, अभी तक हमने पूरा ओवरव्यू ही लिया है. नाउ वी स्टार्ट विद मेटामॉर्फोसिस. मेटा का मतलब है एक से मैम. यस मैम, मैं इतने दिनों से मैम नहीं आ रही थी, तो मैम मुझे पता नहीं कि कौन सा चैप्टर चल रहा है. रिप्रोडक्शन इन एनिमल्स चल रहा है, ठीक है. फर्टिलाइजेशन तक हमने फिनिश किया है, फर्टिलाइजेशन के बाद हम कंटिन्यू करते हैं. फाइन, ओके. नाइन चैप्टर बेटा ज्वाइन किया. मैम हाँ, आप फोइटस वापस समझा सकते हो? कौन सा बेटा? फोइटस. फिटस, हाँ ठीक है, बिल्कुल. हाँ बेटा, ओके फाइन. फिटस का मतलब है, अच्छा चलो एक सिंपल सा एग्जांपल है, बटरफ्लाई है ना. बटरफ्लाई से जो कैटरपिलर एंड प्यूपा है वो स्टेज से आप कभी पता नहीं लगा पाओगे की उसमें से स्टेक मोथ बनने वाला है ना. आया ना, तो वो जो स्टेजेस है जहाँ पे हम आइडेंटिफाई नहीं कर पाते, यानी ऐसा जहाँ पे ऑर्गेनिज्म डेवलप होते होते बहुत सारे फेजेस में से पास होते हैं, जिसको क्या बोला जाता है, मेटामॉर्फोसिस. यानी एक से ज्यादा फेजेस में से पास होते, तभी जाके एट द एंड एंड मोथ बनेगा, सॉरी मोथ बनेगा या बटरफ्लाई बनेगा या ओके. यानी बहुत ज्यादा फेजेस से वो पास होते, ठीक है. अब आपका क्वेश्चन था फीटस, तो फीटस ह्यूमन की केस में एक स्टेज है. जैसे सिल्क मोथ में कैसे स्टेजेस है, कैटरपिलर, प्यूपा, सिल्क मोथ, राइट, एग्स. राइट, सो फीटस इज द स्टेज फ्रॉम वेयर वी कैन आइडेंटिफाई दिस इज द ह्यूमन बॉडी, है ना. जैसे अगर सिल्क मोथ में स्टेजेस है बहुत सारे और एट द एंड सिल्क मोथ बनता है, सेकेंड बटरफ्लाई में भी स्टेजेस है, एट द एंड बटरफ्लाई बनता है. वैसे ह्यूमन बेबी में भी बहुत सारे स्टेजेस है, ड्यूरिंग दिस 9 months ऑफ प्रेगनेंसी एट द एंड वो फुली डेवलप होता है, ओके. उसमें से एक स्टेज फीटस है, जहां पर धीरे धीरे हैंड्स और लिंग्स डेवलप होते हैं और वो हम सोनोग्राफी में देख सकते हैं और आइडेंटिफाई कर सकते हैं फीचर्स. फाइन, एम्ब्रियो इज प्रेजेंट इनसाइड, ओके. मैम हम लोग 9 चैप्टर कर रहे हैं ना, रिप्रोडक्शन इन एनिमल्स. ओके मैम, थैंक यू. हमें वो तो पता है, लेकिन 106 पेज पे है ना, फ्रॉग्स वाले पे.
हाँ जी हाँ जी हाँ जी, पेज नंबर की जरूरत है बेटा आपको तो मैं बता दी मैम। हाँ जी 106 वाला चल फाइन। अब मेल जो फ्रॉग है, मेल फ्रॉग भी रिलीज करेगा स्पर्म सेल जो वाटर में जाके फ्यूज होगी एक सेल्स के साथ। ओके तो यानी ये कैसा फर्टिलाइजेशन हुआ, फ्यूजन तो हो रहा है वो सेम मैम, फ्यूजन मेल एंड फीमेल गैमेट एक सेल एंड स्पर्म सेल फ्यूजन तो हो रहा है राइट, बट कहाँ पे हो रहा है बॉडी के बाहर एंड दैट्स व्हाई इट्स नोन एज एक्सटर्नल फर्टिलाइजेशन। प्रीता मैम ओके एक मिनट एक मिनट, ये हो गया एक्सटर्नल फर्टिलाइजेशन। इन केस ऑफ ह्यूमन बीइंग ये फर्टिलाइजेशन कहाँ पे हो रहा था, फैलोपियन ट्यूब्स इनसाइड फीमेल बॉडी, इसलिए उसको इंटरनल फर्टिलाइजेशन बोला था। और फर्दर दैट फर्टिलाइजेशन विल जस्ट मूव फॉरवर्ड है ना, और वो जाके यूट्रस में इम्प्लांट हो जाएगा, फिर स्टार्ट करेगा डेवलपमेंट। ठीक है बॉल थिक होगी एंड विल स्टार्ट डेवलपिंग दैट ह्यूमन फेटस फाइन। तो ये जो स्टेजेस है वी विल कंटिन्यू। फ्यूजन होने के बाद फर्दर नेक्स्ट स्टेप क्या है, ये एग्स जो है वो हैच हो गए। फर्स्ट फेज क्या है, अर्ली टैडपोल फर्स्ट फेज, जैसे हमने सिल्क मोथ में देखा था फर्स्ट फेज क्या था, जैसे ही एग्स हैच हो गए तो पहला फेज क्या था बेटा, सेवन स्टैंडर्ड में देखा था सिल्क मोथ वाला कैटरपिलर था या प्यूपा था, कैटरपिलर वो अपने आप सिल्क को पूरा सिल्क से कवर कर लेगा राइट। अच्छा जी फर्स्ट स्टेज पे वहां से दूसरा स्टेज थर्ड स्टेज एंड लास्ट में सिल्क मोथ, वैसे ही पहला स्टेज यहाँ पर है अर्ली टैडपोल। अब ये टैडपोल पर से या इसके शेप पर से आपको लग रहा है कि इसमें से फ्रॉग डेवलप होने वाला है, फर्स्ट फेज में कुछ पता नहीं चलता। फिर सेकंड फेज होगा लिट, यानी लिट टैडपोल, इस पर से भी पता लग रहा है कि ये फ्रॉग है नहीं, और एट दी एंड इसमें से क्या बाहर आएगा फ्रॉग, यही फ्रॉग फिर से एक ले करे। तो ये पूरा साइकिल है बट इसके फेजेस ऐसे है कि जहां पे हमें पता नहीं चलेगा कि इसमें से फ्रॉग ही बाहर आने है ना, इसलिए उसको क्या बोला जाता है मेटामॉर्फोसिस। मेटामॉर्फोसिस यानी मेटा यानी एक से ज्यादा स्टेजेस है, यहाँ पर सीधा एक से सीधा फ्रॉग बाहर नहीं आया है ना, सीधा एक से सीधा फ्रॉग बाहर आया नहीं, उसमें बहुत सारे स्टेजेस है जो हम देख सकते हैं। मॉर्फोसिस यानी बहुत सारे स्टेजेस से फॉर्मेशन हो रहा है नई ऑर्गेनिज्म। अब यहाँ पे कंडीशन है वो तो थाउजेंड नंबर्स में एग्स हैच करोगे तो क्या थाउजेंड के थाउजेंड फ्रॉग वहां पे रियल लाइफ में आएंगे, नहीं। अगर ऐसा होगा तो पूरा अर्थ इसी से भर जाएगा। सेम केस होगा फिश में, वो तो लेग्स में वहां पे रिलीज करते एग्स तो वो पूरे के पूरे आएंगे तो पूरा पानी उसी से भर जाएगा, बट ऐसे नहीं होता। क्यों, क्योंकि ये एग्स एनवायरमेंटल फैक्टर से, एनवायरमेंटल फैक्टर यानी कौन से, अगर गर्मी बढ़ गई दे कैन नॉट सर्वाइव, अगर यहाँ पे कोई एसिड रिलीज हो गया दे कैन नॉट सर्वाइव, अगर किसी और प्रेडेटर ने हंट कर लिया खाली एग्स दे कैन नॉट सर्वाइव, ओनली फ्यू ऑफ देम विल सर्वाइव। सेम होगा यहाँ पर, बट यहाँ पे कंडीशन ये है कि ये जो वाटर है अल्कलाइन आयोडिन वाला, अगर उसकी रिक्वायरमेंट फुलफिल होगी तभी ये एक मैच हो पाएंगे नेक्स्ट स्टेज में, और वो कौन सा है अर्ली टैडपोल। अर्ली टैडपोल जैसे कि चिकन के केस में अगर मदर है ना, दैट इफ शी इज गोइंग टू दैट चिकन इज गोइंग टू स्विच ओवर दोस एग्स, व्हाई, बिकॉज़ इट्स गोइंग टू प्रोवाइड बॉम्ब्स विद व्हाट, एक ज्यादा टेम्परेचर प्रोवाइड होगा तभी वो एग्स हैच हो पाएंगे है ना, तभी वो चिकन बाहर, यानी अब एक है एक एक्चुअल में क्या है फीमेल रिप्रोडक्टिव सेल, अगर वहां पे सारी कंडीशन उसको मिलती है जैसे सीड्स में होता है प्लांट से, अगर उसको सारी कंडीशन मिलेगी, सीड एक्चुअल में होता क्या है, सीड के अंदर एम्ब्रियो होता है, सेवन स्टैंडर्ड में स्टडी क्या है, उसके बाद एक कोटिंग होता है, ये कोटिंग सॉफ्ट हो जाता है और ये एम्ब्रियो छोटे से शूट्स एंड रूट्स में डेवलप होकर धीरे धीरे प्लांट्स में, वैसे ही एग्स के अंदर वो सारे रिक्वायरमेंट्स होती है पर एक फैक्टर बाहर से अलग अलग ऑर्गेनिज्म में अलग अलग, जैसे फ्रॉग में हमें चाहिए अल्कलाइन,
ठीक है, ऐसा बोल रहे थे बेटा, टूथपेस्ट में क्या होना चाहिए? नमक। नमक या फिर बोला जाता है कि ये सारी चीजें मेरे क्यों जरूरी है, आयरन की कमी है ना, यानी खून की कमी। ट्रांसपोर्टेशन में पड़ा होगा आयरन, वो बेसिक कंपोनेंट किसका है, हीमोग्लोबिन का, और हीमोग्लोबिन किसका कंपोनेंट है, वो कैरी करता है ऑक्सीजन, राइट। अगर वो कम हो जाएगा तो ऑक्सीजन का सप्लाई भी कम। वैसे यहाँ पे अगर ये चीज अवेलेबल नहीं है तो एक मैच नहीं कर पाएगा कंडीशन अटैक। अगर चिकित्सा केस में वो टेम्परेचर नहीं मिल रहा है तो वो हैच नहीं कर पाएंगे, वो उसकी कंडीशन रख पाएगी। ऑर्गेनिज्म में वो अलग अलग हो सकते हैं, वेराइटीज ऑफ ऑर्गेनिज्म प्रेजेंट है इस प्लैनेट में। तो ये वाला जो केस है, ये मेटामॉर्फोसिस पहले समझ में आ गए, बहुत इजी है। हार्डली इट विल टेक 2 और 3 मिनट्स डायग्राम बनाना हो, फ्रॉग का पूरा डायग्राम नहीं बनाना है तो आप फ्रॉग लिख सकते हैं, बट एटलीस्ट टेंपल तो बना ही सकते हैं, है ना। मेटामॉर्फोसिस समझ में आया। अब इसकी एक और एग्जाम्पल है, आपने देखा होगा पोल्ट्री फार्म्स, पोल्ट्री फार्म्स यानी है जहां पे आर्टिफिशियली चिकन्स को डेवलप किया जाता है ना, राइट। वहां पे वो लोग आर्टिफिशियली एक ऐसा रॉड होता है जो नीचे तक आता है, राइट, और वहां पे जो एग्स होते हैं और चिकन होते हैं उनको ये टेम्परेचर बढ़, ये एक्चुअली किसके लिए होता है, टेम्परेचर इंक्रीज करने, ताकि इंक्रीज करने इतना भी नहीं कि बहुत ज्यादा और समर की तरह हो जाए, पर इतना बहुत जो एक्चुअल में मदर चिकन प्रोवाइड करती है एग्स को, ताकि वो हैच हो पाए। तो ये आर्टिफिशियली भी किया जाता है, ओके, पोल्ट्री फार्म्स के, राइट। नाउ कमिंग बैक टू दिस पॉइंट, यहाँ से फर्टिलाइजेशन फिनिश होती है, सेक्शुअल रिप्रोडक्शन। Now, what is sexual reproduction and asexual reproduction? Sexual reproduction in which both of those parents will involve, father and mother, and both of those cells are going to fuse and will form a single cell structure. Okay? Asexual reproduction, aapne kisme padha tha? Plants mein bhi padha tha? A. A means absence. Absence of what? One of the parent. Jaise agar mujhe aloe vera grow karna hai, main kya karta? Sirf ek aloe vera ka stem cut karke उसको दूसरे पॉट में प्लांट कर लेंगे तो एक नया एलोवेरा। और मैं मुझे सीड्स की जरूरत है, वहां पे कोई फ्लावर भी है नहीं है, है ना। फ्लावर का मतलब क्या है, इट्स अ रिप्रोडक्टिव पार्ट और ऑर्गन, राइट, ओके। अब प्लांट्स में भी एसेक्सुअल रिप्रोडक्शन होता है, राइट, वैसे यहाँ पर भी एसेक्सुअल रिप्रोडक्शन, यानी अगर नया टर्म जो है दैट मींस बीबी एंड ओवी, ओवी पहले से बीबी पहले, ओके, ओवी यानी कि ओवम, ओवम क्या है, ओवम क्या है बेटा, फीमेल रिप्रोडक्टिव गैमेट, एग्जैक्ट, राइट। एंड बीबी यानी बर्थ डे, यानी जो ऑर्गेनिज्म में एक सेल्स बाहर रिलीज होते हैं, उसमें से चिकन, जैसे चिकन वाला एग्जांपल देखा, फ्रॉग वाला एग्जांपल देखा, फिश वाला एग्जांपल, डेवलप होते हैं। बट जो ऑर्गेनिज्म सीधा बर्थ देती है, डेवलपमेंट पूरा इंटरनल होके एक नया ऑर्गेनिज्म बाहर बर्थ होता है, दैट इज बीबी पैरेंट्स। ओवी का मतलब है ओवम, यानी एग्स रिलीज होते, राइट, तो उसको बोला, उस ऑर्गेनिज्म को क्या बोलोगे, ओवी पैरेंट्स, जो ऑर्गेनिज्म एग्स रिलीज करती है और फिर वो एग्स डेवलप होके नई ऑर्गेनिज्म बाहर, ठीक है। यहाँ पे क्या होता है, जो ऑर्गेनिज्म बर्थ देती है नए ऑर्गेनिज्म को, दैट इज नोन एज बीबी पैरेंट्स। ये वर्ड समझ में आया पहले, ओके। सो द बेसिस ऑफ दिस वी विल सी एसेक्सुअल रिप्रोडक्शन इन केस ऑफ हाइड्रा एंड इन केस ऑफ अमीबा। स्टार्ट करते हैं बडिंग से, क्योंकि वो सबसे इजी एग्जांपल है एसेक्सुअल रिप्रोडक्शन। मैम ईस्ट बूसी से रिप्रोडक्ट करता है, सॉरी मैडम, मैम ईस्ट उसी से रिप्रोडक्ट करता है बडिंग से, ईस्ट मैम, ईस्ट, यस, बडिंग, बडिंग, ठीक है, बडिंग से वही दिखा रहे। अच्छा टॉम एंड जेरी सबने देखा होगा, है ना, जब टॉम को यहाँ पे फोरहेड पे पड़ती है ना, तो थोड़ा सा पोर्शन बाहर आ जाए, तो बर्ड भी कुछ ऐसा ही पोर्शन, फाइन। आई नो कि सी एग्जांपल है समझने के लिए, बट बर्ड का मतलब है जैसे हाइड्रा के केस में हम देखने वाले हैं, हाइड्रा जो है वो माना जाता है बहुत ही पुरानी ऑर्गेनिज्म, जब से
लिविंग ऑर्गेनिज्म इस प्लेनेट पे आना स्टार्ट हुआ तब से, ठीक है। अब हाइड्रा जो नई हाइड्रा को बर्थ दे रहा है तो या नई ऑर्गेनिज्म यानी हाइड्रा प्रोड्यूस करती है तो कैसे करती है? सो बर्डिंग से, यानी पहले इसके ऊपर छोटा सा बर्ड बने, ये बर्ड है। जैसे फ्लावर होता है ओपन होने से पहले बर्ड की फॉर्म में होता है, बर्ड के फॉर्म में फिर वो पूरा ओपन अप होगा, पूरा फ्लावर ओपन अप हो जाएगा, राइट। वैसे यहाँ पे पहले बर्ड बनेगा, इट्स नॉट बर्ड, बर्ड यूनी बर्ड, ओके बी आई आर डी ने बर्ड, ये बर्ड धीरे धीरे आगे डेवलप होगा और छोटा सा हाइड्रा बनना स्टार्ट करेगा और फिर आगे डेवलप होके पूरा हाइड्रा बन जाएगा और फिर वो अपनी मदर बॉडी से टिकेट शो और डेवलप होगा, इसको बर्डिंग बोलते हैं, ठीक है। पूरा डेवलपमेंट ऐसा होगा क्योंकि बर्ड फॉर्मेशन है इसलिए इसको बर्डिंग बोलते हैं। ये सेम चीज होती है यीस्ट में, ये पूरा फॉर्मेशन सेम है, सिर्फ शेप चेंज हो जाएगा क्योंकि वो क्या है, पंजे, है ना। क्या है यीस्ट, क्या है इससे एग्जांपल ऑफ वर्ड है यीस्ट, यानी क्या है पंजा, जो ब्रेड मोल्ड है ना, ब्रेड मोल्ड एग्जांपल है। जो घर में अभी ये सीजन में अगर दो तीन दिन कुछ खाना रख लिया, यू विल सी जो लेदरी कोट कोट बन रहा है ना, वो किसका है, किसका बन रहा है, पूप पंजा का, है ना। तो यीस्ट कुछ ऐसी होती है, ठीक है, जैसे कैरेक्टर्स होते हैं ये ऐसी होती है, उसमें से छोटा सा बर्ड बाहर आता है, राइट, और ये बर्ड फिर आगे डेवलप होता है। और इसमें ऐसा भी होता है कि इसमें जो स्पोर्स होते हैं ये स्पोर बर्स्ट ओपन, यानी अगर अभी भी हम देखें तो यहाँ पर भी फंजाई की स्पोर्स हो गया है, वो इतने लाइट वेटेड है कि वो एयर में भी हैंग कर सकते हैं। जैसे आपने रेफ्रिजरेटर खोला अंदर चले जाए, उनकी रिक्वायरमेंट्स क्या है, उनको जो ब्रेड ब्रेड है उनके लिए भी खाना है, वो वहां पर पूरा खाना स्टार्ट, राइट। ये भी बर्डिंग ही है, बर्डिंग समझ में आया इन केस ऑफ हाइड्रा, यस मैम। एग्जांपल है बाइनरी फिजन, अब बाइनरी उसके बर्ड के ऊपर मत जाना, बहुत ही इजी है समझना। फ्यूजन का मतलब क्या समझते हो, फ्यूजन टू फ्यूज, दो चीजों को फ्यूज करना है ना, जॉइन जॉइन। अगर मेरे पास व्हाइट कलर है और दूसरा मेरे पास रेड कलर है वाटर में, अगर मैं फ्यूज करूं तो मुझे पिंक कलर मिलने वाला है ना, या फ्यूजन या ना, या फ्यूजन से बर्ड क्या समझते हो, अगर मेरे पास एक ग्लास है ना, अगर मैं वहां पे इनो ऐड करूंगी, यू नो द रिएक्शन, फ्यूजन समझते हो ना, फ्यूजन में कोई डाउट है पहले, दिस इज फ्यूजन। बट हम जो स्टडी करने वाले हैं वो बाइनरी फ्यूजन है, फ्यूजन, ओके फ्यूजन है। अब फ्यूजन का मतलब है जॉइन टुगेदर, इसका मतलब है डिटेच, डिटेच या फिर तोड़ देना, ब्रेक डाउन, ओके। फ्यूजन का मतलब है ब्रेक डाउन, बाई का मतलब है बी आई बाई, यानी क्या टू, बाइनरी टू मींस ब्रेकिंग डाउन इनटू टू पोर्शन। अब इसी से कुछ पता लग गया, क्योंकि हम अमीबा का एग्जांपल ले रहे हैं, तो अमीबा को दो पार्ट में डिवाइड, और जो नए दो पार्ट बने वो अलग अलग अमीबा है, ठीक है। अब ये लगेगा थोड़ा ऑफर, तो हम उसको साइंटिफिकली थोड़ा स्टडी करें, फ्यूजन लेंगे, ये याद रखें फ्यूजन है, राइट। फ्यूजन मीन्स यू आर ब्रेकिंग डाउन इंटू टू, अमीबा ये रेगुलर शिफ्ट होती है और उसमें जेनेटिक मटेरियल सीधा अंदर पड़ा हो, कोई न्यूक्लियर मेम्ब्रेन नहीं हो, राइट। यानी सपोज ये सेल है, नॉर्मल सेल, तो उसके पास न्यूक्लियस मेम्ब्रेन होता है जिसके अंदर जेनेटिक मटेरियल पड़ा होता है, ये क्रोमोसोम्स, ठीक है। पर यहाँ पर ये जेनेटिक मटेरियल सीधा ये साइटोप्लाज्म के अंदर ही पड़ा, राइट, और ये उनका सेल मेम्ब्रेन, ओके। अब क्या होगा बाइनरी फ्यूजन में, सबसे पहले ये वाला न्यूक्लियस डिवाइड होगा दो पार्ट में, न्यूक्लियस ही जेनेटिक मटेरियल ही बोल सकते, ठीक है, दो में डिवाइड हुआ, फर्दर इट विल डिवाइड इनटू टू डॉटर अमीबा, डॉटर ही क्यों बोलते हैं, सन अमीबा क्यों नहीं बोलते, है ना, ये क्वेश्चन होना चाहिए। डॉटर अमीबा यानी जो न्यू फॉर्म है, ठीक है, बर्थ।
अब ये जो अलग हो जाएंगे, ये नॉट एन अमीबा है, तो अमीबा तीन अमीबा में से कैसे नया अमीबा रिप्रोड्यूस होता है? बाइनरी फ्यूजन से, एक डिवाइड हुआ और वो दो में कन्वर्ट हुआ, ये हो गए डॉटर सेल, डॉटर अमीबा। और क्योंकि अमीबा सिर्फ सिंगल सेल स्ट्रक्चर है, सिंगल सेल ही है ना ये, राइट, जो माइक्रोस्कोपिक है, हम ऐसे ही नहीं देख सकते, राइट, ये सेल डिवीजन की तरह ही है, राइट, इसको बोला जाता है बाइनरी फिशन। बाइनरी, बाई मीन्स टू में, फिशन यानी जो ब्रेक हो रहा है, ओके मैम। यस बेटा। मैम जो मैम आपने बोला फ्रॉग में जो मैम होता है उसमें मतलब मैम जो स्पर्म होता है उसमें जाता है या फिर वो जो फीमेल फ्रॉग होती है ऐसे ही एग ले कर देती है? एग्स ले करके रिलीज होते हैं आउटसाइड ऑफ अ फीमेल फ्रॉग, वो एग्स बाहर रिलीज होते हैं पानी में और स्पर्म्स भी बाहर रिलीज होते हैं पानी में, या कोई जो फ्यूज ऑन द सरफेस ऑफ वाटर ओनली, ओके, और फिर वहां पर डेवलपमेंट। Now next portion is answer the shayad na hota test tube baby. Suna hai kabhi test tube baby? Nahi suna, nahi suna. Acha matlab test tube baby se kya samajh mein aata hai ki babies are going to develop inside test tube? Aise hi lagta hai na? Ha mam, aise hi lagta hai, pura ka pura development nahi hai, theek hai। अब जो हमारा नेक्स्ट पोर्शन है वो हम समझने वाले हैं, आईवीएफ, दूसरा एक वर्ड है हाइब्रिडाइजेशन और तीसरा एक वर्ड है क्लोनिंग, ठीक है। अब क्लोनिंग के लिए एक एग्जांपल है हमारे पास, वो बाद में देखेंगे। आईवीएफ से स्टार्ट करते हैं, इन विट्रो फर्टिलाइजेशन। इन विट्रो समझने के लिए हमें समझना होगा एक चीज, बहुत ही सीधी है, एक बार ध्यान से सुन ले और नोट डाउन भी कर लेना, एक चीज नोट डाउन करने की जरूरत है। इसका फुल फॉर्म है इन विट्रो फर्टिलाइजेशन, तो पता ही है आपको फर्टिलाइजेशन, राइट। दूसरा एक वर्ड है इन विवो, ओके। अब इन विट्रो का मतलब है ये मतलब है, इन विट्रो का मतलब है अगर कोई प्रोडक्शन लेबोरेटरी के अंदर हो रहा है आर्टिफिशियली तो उसको इन विट्रो बोला जाता है, इनसाइड द लैब, ठीक है। अगर कोई फॉर्मेशन प्रोडक्शन लिविंग ऑर्गेनिज्म जो कि अभी जिंदा है और फंक्शन कर रही है उसके अंदर हो रहा है तो उसको बोला जाएगा इन विवो। ये तो चीज समझ में आई? तो हमारा वर्ड क्या है, इन विट्रो फर्टिलाइजेशन, यानी फर्टिलाइजेशन कहाँ पे हो रहा है? इन द लैबोरेटरी, लैबोरेटरी में, लैब के अंदर आर्टिफिशियली फर्टिलाइजेशन करवाया जा रहा है, ओके। इन विवो यानी लिविंग ऑर्गेनिज्म, नेचुरल जो भी ऑर्गेनिज्म है प्रोसेस है इनके अंदर, ओके, समझ आया? तो अब हमें देखना है अभी से इन विट्रो, क्योंकि इन विट्रो तो हम देख चुके हैं ऑलरेडी। इन विट्रो फर्टिलाइजेशन यानी क्या? फर्टिलाइजेशन यानी क्या? फ्यूजन ऑफ मेल एंड फीमेल गैमेट, जो कहां पे हो रहा है? लैब के अंदर। यानी इन विट्रो फर्टिलाइजेशन इज अ प्रोसेस इन व्हिच लेबोरेटरी पेट्री प्लेट, समझते हो ना, ग्लास वाला पेट्री प्लेट जो ट्रांसपेरेंट प्लेट होता है और कुछ ताकि वह सब दिखे, ये सारी चीजें बहुत वो मैं बातें बताती हूँ। इसके अंदर फीमेल एंड मेल गैमेट को फ्यूज करवाया जाता है आर्टिफिशियली, फाइन। उसके बाद वो जाइगोट में डेवलप होगा, फिर जाइगोट को इम्प्लांट किया जाता है वंस अगेन इनसाइड मदर्स बॉडी, फिर डेवलपमेंट सेम होता है। बाकी सारा डेवलपमेंट जो हमने अभी पढ़ा इन विवो कंडीशन में वो सेम है, इसलिए इसको बोला जाता है इन विट्रो फर्टिलाइजेशन या टेस्ट ट्यूब बेबी, यानी टेस्ट ट्यूब बेबी इसलिए क्योंकि हाफ पोर्शन तक आप उसको लैब में, अब टेस्ट ट्यूब के अंदर तो नहीं कर रहे बस हम पैकिंग में कर रहे, ठीक है, बट वो बोला जाता है प्रोसेस टेस्ट ट्यूब बेबी, राइट। अब ये प्रोसेस की जरूरत क्यों पड़ती है? अगर कॉम्प्लिकेशन है
ठीक है, फादर या मदर, दे आर हैविंग कॉम्प्लिकेशन, इफ दे आर नॉट एबल टू डू और कंसीव, तब ये इन विट्रो फर्टिलाइजेशन टेक्निक रियल लाइफ में यूज होती है, राइट? इन विट्रो फर्टिलाइजेशन, जहां पे फर्टिलाइजेशन कहां पे की करवाया जाता है, लेबोरेटरी में आर्टिफिशियली करवाया जाता है, जो भी लैब साइंटिस्ट होते हैं वो परफॉर्म करते हैं। जब वो डेवलप हो जाएगा एक या दो स्टेज में, फिर उसको इम्प्लांट किया जाता है मदर की यूट्रस, फिर पूरा प्रोसेस सेम है। ये जितना इजिली हम अभी बोर्ड पे समझ रहे हैं उतनी ज्यादा कॉम्प्लिकेटेड प्रोसेस, बिकॉज वी आर जस्ट डूइंग इंटरवेंशन इन नेचर, है ना, नेचुरल तरीकों से हम खेल रहे हैं ना ये, अदरवाइज इट्स अ नेचुरल प्रोसेस, बट वी आर डूइंग इट इनसाइड अ लैब, वी ऑलरेडी डेवलप द टेक्निक, राइट? इट्स नोन एज इन विट्रो फर्टिलाइजेशन। ये सिर्फ एनिमल्स में ही है नहीं, वो प्लांट्स में तो हम इतने एक्सपेरिमेंट कर चुके हैं कि आज जितने भी वेजिटेबल्स हम खा रहे हैं ना, अब क्यों सबको बोलना पड़ रहा है कि ये वेजिटेबल्स पल्सेस ऑर्गेनिक है? ऑर्गेनिक यानी क्या? जो हाइब्रिडाइजेशन से, हाइब्रिड नहीं, हाइब्रिड यानी क्या? जो आर्टिफिशियली हमने प्लांट्स को हाइब्रिड करा के, जैसे हाइब्रिड डॉग सुना होगा, अगर किसी के घर पे डॉग्स हो गए तो जनरली हाइब्रिड डॉग्स ही होते हैं। हाइब्रिड डॉग यानी वो नॉर्मल नहीं है, नॉर्मल इन द सेंस क्या, नॉर्मल इन द सेंस की जो एक्चुअल स्पेसिस दो उनकी होनी चाहिए, मेल और फीमेल की, तो हमने फीमेल को और लिया और मेल को और, फिर जो डॉग वहां पर उसका जो बर्थ हो रहा है दैट विल बी हाइब्रिड। अगर मेरे पास एक वैरायटी है टमेटो और दूसरी वैरायटी है दूसरे टमेटो, ठीक है, यानी कि ये ए वैरायटी है मेरे पास और ये बी वैरायटी, एक टमेटो है जो पकने में बहुत ज्यादा टाइम लगता है, जल्दी खराब नहीं है, और दूसरा वैरायटी उसके पास फल अच्छा है पर वो जल्दी पक जाता है, सो इसकी कौन सी क्वालिटी अच्छी है? फल वाली, और इसकी कौन सी क्वालिटी अच्छी है? जल्दी ना सड़ने वाली। So I'm going to use two good qualities of those parents, है ना? तो जो मुझे नई वैरायटी मिली उसके ऊपर दोनों अच्छी क्वालिटी, ये हाइब्रिडाइजेशन और ये नेचुरली नहीं होता, समझ में आ रहा है? ये हाइब्रिडाइजेशन नेचुरली नहीं होता, वो जनरली आर्टिफिशियली करवाया जाता है ना, इसलिए उसको हाइब्रिड, हाइब्रिड यानी मार्केट में जो भी पोटेटोज अवेलेबल है मोस्ट ऑफ देम आर हाइब्रिड्स। हाइब्रिड्स यानी क्या? जनरली पोटेटोज को स्टोर कहाँ पे किया जाता है? कोल्ड स्टोरेज, और वो अगर पोटेटोज आप परचेज करोगे तो वो अलग ही होते, सीधा फार्म से निकाले हुए और कोल्ड स्टोरेज वाले हमेशा अलग हो गए। हाइब्रिड वेराइटीज, इसलिए जो अभी अलग अलग वेराइटीज में डिसीज हो रहे हैं ना, डिसीज भी हो रहे हैं, तो किसकी वजह से हो रही? ये खाना मिस्ट्री साइन है ना। अब हाइब्रिडाइजेशन अगर समझ में आ रहा है तो एक एक्सपेरिमेंट हमने किया था ऐसे हाइब्रिड बनाने का शिप के केस में, ऑलरेडी चाइना बहुत सारे ऐसे एक्सपेरिमेंट कर ही रहा, ठीक है, ऐसा इंसान बनाना बड़ा, एक सेल को हाइब्रिड करना है बहुत बड़ी बात, इंसान तो उससे भी ज्यादा बड़ी है ना, तो वो उसी के ऊपर आ रहे हो। नेक्स्ट पॉइंट यही है क्लोनिंग। क्लोनिंग का सिंपल मतलब होता है टू क्लोन, यानी एग्जैक्ट रेप्लिका और अ कॉपी। रजनीकांत वाला मूवी अगर देखा हो रोबोट वाला, उसमें उसकी एग्जैक्ट कॉपी चीटी होता है ना, उसकी एग्जैक्ट कॉपी यानी उसके जैसा ही, कार्बन कॉपी जिसको बोलते हैं ना, जेरोक्स कॉपी, पर जेरोक्स का ब्लैक एंड व्हाइट, राइट, पर यहाँ पे वो एग्जैक्ट कॉपी, अगर हर्षवर्धन है उसकी एग्जैक्ट कॉपी आएगी तो इट्स अ क्लोन। क्लोन मीन्स एग्जैक्ट रेप्लिका और एग्जैक्ट कॉपी ऑफ दैट सेल, सेल की कॉपी हो सकती है, किसी ऑर्गन की कॉपी हो सकती है, या पूरे के पूरे कोई ऑर्गेनिज्म की कॉपी हो सकती है, बट वो एग्जैक्ट उसी की तरह हो, कॉपी होगा, कॉपी या सेकेंड वर्ड है रेप्लिका। ये मैं आप पढ़ने वाले हो आगे रेप्लिकेशन में, यानी उसकी एग्जैक्ट कॉपी बनाना। अब क्लोनिंग का मतलब समझ में आ गया, पहले क्लोनिंग क्या है? क्लोन यानी एग्जैक्ट रेप्लिका और कॉपी ऑफ दैट थिंग, ऑब्जेक्ट, सेल, ऑर्गन या होल ह्यूमन ऑर्गेनिज्म, नॉट ह्यूमन ऑर्गेनिज्म। सो एक एक्सपेरिमेंट किया गया शीप की केस, ओके, और वो क्या था? शीप, ब्रिटिश के जो शीप थे, सॉरी फॉर दिस इनकन्वीनियंस, बट ये डेटा खत्म हो गया तो वो नोटिफिकेशन, ठीक है, ओके। अब जो ब्रिटिश शीप है उसमें से एक का नाम है, जैसे यहाँ पर हमारे पास बहुत सारी वैरायटी होगी, वहां पे स्प्रिंग डॉर्स है, तो वैरायटी जैसे मैंगो की होती है, केसर मैंगो, तोता मैंगो, ये सब,
वैसे फिन डॉर्सल जो दूसरा नाम है ब्लैक कीन फेस, यानी जिसका फेस थोड़ा ब्लैक है उसी की तरह से उसको नाम दिया। दो शेप है, अब ये दोनों शेप फीमेल है, ये ध्यान में रखो, दोनों शेप फीमेल है राइट। अब ये फीमेल से हमने मेमोरी सेल किया, सेल का स्ट्रक्चर तो समझते हो ना, एक मेम्ब्रेन होगा साइटोप्लाज्म जिसमें बहुत सारे ऑर्गेनल्स होंगे और न्यूक्लियस होगा, ठीक है, ये न्यूक्लियस में सारा जेनेटिक मटेरियल। इसका हमने कौन सा सेल लिया है, एग सेल, इसका हो गया एग सेल, और इसका लिया है हमने मेमोरी सेल, मेमोरी ग्लैंड से मेमोरी सेल निकाला एक्सट्रैक्ट किया, और इसके ओवरी से एग सेल रिमूव किया राइट। अब इसका ये वाला जो न्यूक्लियस है हमने रिमूव कर दिया, निकाल दिया, ठीक है, और इसका न्यूक्लियस भी निकाल दिया और उसको हमने इसमें ट्रांसफर कर दिया राइट। अब ये जितना बोल रहे हैं ना, यहाँ पे बहुत इजी, इसे सेल को पहले पकड़ में लेना कि वो माइक्रोस्कोप और वो भी एक ही एक्सट्रैक्ट करना बॉडी से, इट्स अ कॉम्प्लिकेटेड थिंग, और लेबोरेटरी में ये सारी कंडीशन मेंटेन कर, अगर थोड़ा सा कंटामिनेशन, कंटामिनेशन यानी क्या, अनवॉन्टेड सब्सटेंसेस दैट वी डोंट वांट इन आवर प्रोसेस, है ना, हार्मफुल सब्सटेंस, इन्फेक्शन जैसे होता है, ठीक है, अगर ये चीज हम इम्प्लांट करने वाले, जैसे कि इनविट्रो में देखा, अगर जो सेल्स हमने लिए थे, अगर कोई आउटर एनवायरमेंटल फैक्टर अफेक्ट करेगा और वो इम्प्लांट करोगे तो उसमें से जो ह्यूमन बेबी डेवलप होगा वहाँ पे चांसेस है कोई ना कोई डिफेक्ट के या फिर आगे डेवलपमेंट ना होने के, वो पूरा एक अलग बहुत बड़ा टॉपिक, वो भी हम नहीं ले रहे। बट ये न्यूक्लियस यहाँ पे डाला किसके एक सेल में, ब्लैक ह्यू फेस, ठीक है। अब जब उसमें से ये वाला जो सेल है एक सेल, ये एक सेल को इम्प्लांट किसमें करवाया गया, ब्लैक ह्यू के, उसके यूट्रस में इम्प्लांट करवाया, और पूरा डेवलपमेंट सेम तरीके से, सिर्फ हमने ये फर्टिलाइजेशन वाला केस था वो बाहर करवाया, और ये पूरा इम्प्लांट किया गया उसके यूट्रस में, और डेवलपमेंट सेम ही तरीके से था, और जो नया शिप आ रहा है उसको नाम दिया गया डॉली। ये जो डॉली थी एग्जैक्टली किसकी तरह होनी चाहिए, ब्लैक ह्यू की तरह, क्योंकि उसका पूरा डेवलपमेंट किसके अंदर हुआ है, ब्लैक ह्यू में, इवन उसका एक सेल भी हमने किसका लिया था, ब्लैक ह्यू का, बट हमने न्यूक्लियस किसका लिया था, फिन डॉर्सल, तो वो दिखती किसकी तरह थी, फिन डॉर्सल की तरह, क्यों, क्योंकि हमने न्यूक्लियस उसका लिया है, ये क्या साबित कर रहा है, क्लोन कर रहा है, एक टट्टी का बना लिया है, तो वो किसके ऊपर डिपेंड करेगी, उसके जेनेटिक मटीरियल, जेनेटिक मटीरियल यानी कौन सा, डीएनए, जो कि हमने किसका लिया था, इसका, इसलिए वो एग्जैक्टली किसकी, किसकी कॉपी दिख रही थी, फिन डॉर्सल, ना कि ब्लैक ह्यू फेस, वो दिख रही थी क्योंकि एक सेल तो उसी का था ना, एक ही सेल था, यहाँ पे हम दूसरा कोई सेल ही नहीं ले रहे, मेल सेल या और कुछ तो हम ले ही नहीं रहे आगे, पर न्यूक्लियस हमने किसका लिया था, समझ में आ रहा है, ये क्लोनिंग प्रोसेस है, ये क्लोनिंग प्रोसेस जो है, पहले ये समझ में आया, ये समझ में आया, कॉम्प्लिकेटेड है ये, अगर इसकी जगह पे हम इसका न्यूक्लियस इसमें ऐड करते तो वो इसकी तरह दिखती है ना, समझ में आ रहा है, ये कुछ ऐसा है कि आपके मेन वाटर टैंक में किसी ने गुलाल डाल दिया हो तो बाकी सारी जगह पे वो पानी जो आएगा वो गुलाल रखा ही आएगा क्योंकि मेन टैंक में ही वो है, तो जो मेन यहाँ पे पोर्शन है वो कहाँ से लिया गया, न्यूक्लियस कहाँ से लिया गया है, फिन डॉर्सल से, तो वो उसी की तरह दिखेगी, है ना, जेनेटिक यानी हेरिडिटी क्यों बोला जाता है, हेरिडिटी यानी क्या, एक जनरेशन से दूसरी जनरेशन और जनरेशन पे पास होगा, तो वो सिर्फ एक ही चीज है जो पास होती है, क्या पूरा का पूरा नोज पास होता है हमारे पेरेंट्स से, हमें नहीं, सिर्फ उनके डीएनए हमें पास होता है, एंड दैट्स व्हाई वी आर एक्सट्रैक्टिंग ऑफ वन ऑफ आवर पेरेंट्स, आइदर हम अपने फादर की तरह या मदर की तरह दिखते हैं, आइदर कॉम्बिनेशन ऑफ इट, दोनों के बीच के कॉम्बिनेशन में हम दिखते हो, है ना, आप कैसे दिखते हो, मदर की तरह या फादर की तरह, राइट, बिकॉज दैट जेनेटिक मटीरियल विल ट्रांसफर फ्रॉम नेक्स्ट जनरेशन टू नेक्स्ट, है ना, एक ही चीज है जो एक जनरेशन से दूसरी जनरेशन में पास होती है, एंड दैट इज जेनेटिक मटेरियल जो कि न्यूक्लियस में प्रेजेंट है, इसलिए यहां पे जो न्यूक्लियस यहां पे ऐड किया गया तो उसकी तरह, मैम हां बोलो मैम,
मैम आप बोल रहे हो कि पेरेंट्स की तरह, लेकिन मैम मुझे बोलते क्या ना है जो आपके दादाजी की तरह ऐसा दिखते हैं मैम। हाँ तो मैंने क्या बोला, जनरेशन टू जनरेशन क्या बोला, दादा से फादर, फॉर फादर से आप परसेंट पल। ओके क्लियर है यहाँ तक मैम? मतलब हम अपने पापा के पापा के पापा की तरह भी दिख सकते हैं। बिल्कुल दिख सकते हैं, क्यों नहीं दिख सकते। बट यहाँ पे बहुत सारे कॉम्बिनेशन होंगे बेटे, ये आप पढ़ोगे जो भी रेप्लिकेशन है वो हायर सेल में स्टडी करोगे। जब सेल डिवाइड होते हैं उस टाइम पे ये न्यूक्लियस का जेनेटिक मटीरियल भी डिवाइड होगा और उसमें अलग अलग कॉम्बिनेशन बनते हैं। जैसे कलर के अलग अलग कॉम्बिनेशन बनते हैं, वैसे फादर और मदर साइड से जो भी डीएनए जेनेटिक मटीरियल आ रहा है उसके अलग अलग कॉम्बिनेशन बनते हैं। इससे हम सबके फेस सेम है क्या, कम्प्लीटली सेम है, ट्विंस के होते हैं क्यों, उनका न्यूक्लियस मैम सेम होता है। ऐसा किसने बोला बेटा, वहां पे दो एग सेल्स होते हैं, पता है ना ट्विंस में हमने स्टडी किया था, दो एग सेल्स एंड दो स्पर्म्स फ्यूज होते हैं, बट एट अ टाइम, सिंगल टाइम ही वो दोनों डेवलप हो रहे हैं। ठीक है, अब एक बार पूरा का पूरा गो थ्रू करो, 5 मिनट्स है, अगर कोई डाउट हो तो पूछो। मैम बोलो बेटा बोलो। मैम अभी आपने ट्विंस का बोला वो सेम दिखता है, तो मैम सारे ट्विंस सेम नहीं दिखते ना? नहीं, अरे बट आप क्यों नहीं समझ। अच्छा ठीक है, इसके लिए एक चीज समझ ही लेते, यहाँ पे देख रहे आगे हम पढ़ने वाले हो रेप्लिकेशन। मैंने क्या बताया, रेप्लिका का मतलब क्या, एग्जैक्ट कॉपी, एग्जैक्ट, पर अगर वो पूरी की पूरी एग्जैक्ट ही होती तो सबके फेस एक ही तरह के होते, तो वहां पे वेरिएशन कहां से आता है। तो जैसे डीएनए का स्ट्रक्चर ऐसा डबल हेलिक्स, फाइन, जब सेल का डिवीजन होता है तब डीएनए का भी डिवीजन होता है, कुछ पोर्शन आता है मदर से और कुछ पोर्शन आता है फादर से, तो ये नया कॉम्बिनेशन बना, इसी को बोलते हैं रीकॉम्बिनेशन। जो कॉम्बिनेशन था वो टूट के नया कॉम्बिनेशन, री यानी बंस अगेन गोइंग टू कंबाइन, और जो ये नया डीएनए बना वो हमारे बॉडी में, यानी जो भी न्यूबॉर्न बेबी है उसके अंदर, तो वो अपने फादर या मदर से थोड़ा तो डिफरेंट होगा ही, ये सेम चीज होती है ट्विंस में। क्योंकि ट्विंस में तो अलग अलग एक सेल्स, ये तो पता है ना, तो जनरली ओवरी में से ये रेप्लिकेशन है, आइदर साइड ऑफ ओवरी, लेफ्ट साइड ऑफ ओवरी और राइट साइड, हर वन सिर्फ एक ही, हर वन सिर्फ एक ही साइड से एक सेल रिलीज होता है। अगर दिस वन लेट्स, मैम आप म्यूट हो गए। हाँ आपका माइक म्यूट हो गया। आप म्यूट हो गए। अगर वहां पे या किसी स्ट्रेस की बात है या एक पॉलीसिस्टिक ओवरी भी है, वो सारे टर्मिनोलॉजी आप बाद में पढ़ लोगे। अगर दोनों रिलीज हो रहे हैं यानी दोनों एक सेल बाहर आ रहे हैं रिलीज, तो यहाँ पे तो वैसे भी मिलियंस स्पर्म सेल सेंटर हो ही रहे, सिर्फ एक ही फ्यूज कर पाता है क्योंकि एक सेल एक ही था, पर जबकि अब यहाँ पे दो एक सेल अवेलेबल है तो दो स्पर्म फ्यूज हो गए, है ना। अगर दो स्पर्म फ्यूज हो गए तो दो साइकल बनेंगे और वो आगे जाके दो डेवलप हो गए यूट्रस में, सो इसलिए वो ट्विंस बन रहे। तो दोनों में दो स्पर्म सेल्स अलग अलग है और दो एक सेल्स अलग अलग है, सो वहां पे जो रिकॉम्बिनेशन होगा जब ये दो सेल फ्यूज हो, रिकॉम्बिनेशन कब होगा, जब मदर सेल एक सेल और फादर सेल यानी कि स्पर्म सेल फ्यूज हो गया और नया जायगोट बने, तो यहाँ पे दो जायगोट बनने वाले, यहाँ पे सिर्फ सेल फ्यूज नहीं होते, उनका जेनेटिक मटेरियल भी फ्यूज होता है और रिकॉम्बिनेशन, वो नाइन्थ में टेंथ में आए, राइट, तो इसलिए वो कॉम्बिनेशन हमें दिखता। इवन इफ ट्विंस हो तो एक चीज होगी जो थोड़ी सी अलग, ठीक है। बोल लेटर्स देख लो, हाँ हम डिस्कस करेंगे बाद में, कल फोन बताया था राइट, कल जो सेशन हुआ था राइट। यस प्रीता बोलो। यस मैम, बोलो प्रीता बोलो।
यस मैम मैम कुलिंदा ब्लैंक्स ट्रांसप्लांटेशन आएगा बड़े काम करो चैट बॉक्स में लिख लो आंसर आपकी आवाज कट के आ रही है और कोई डाउट है आप तो शायद बीच में से स्टडी कर रही होंगी राइट है ना स्टार्टिंग वाला पोर्शन मिस हो गया हां बट आपको कौन बेटर कौन मैं पहले कौन पढ़ा दो नहीं पढ़ा कि अच्छा क्या वीडियो आप क्या नाम है ओके जय हिंद ठीक है तब तो सेम ही है ना आपका बेटा कविता मैम कौन सा चैप्टर पढ़ा रहे थे आपका भी वैसा ही था तो ये बीच से स्टार्ट हुआ नाइन्थ वाला तो बीच से स्टार्ट हुआ ना पहले हाँ प्रीता आपने लिखा क्वेश्चन लिखा वहां पे आई कैन सी योर क्वेश्चन बेटा No, chapter 10 is not over. Bridging adolescence अभी start ही नहीं किया बेटा. Ma'am, chapter 1. अच्छा, watering of field is known as irrigation. हाँ, तो आपका question क्या है प्रीता? Ma'am, so what is nurseries one called? Transplantation, seed beds, saplings or seedlings? नहीं, आपका question फिर से repeat करो please. Nursery what? मैम कैन आई टेल हाँ जी बेटा मुझे क्वेश्चन बता दो अगर आपकी आवाज सही आ रही है यस मैम वाटरिंग ऑफ फील्ड्स इरिगेशन नर्सेस ऑप्शन ए ट्रांसप्लांटेशन ऑप्शन बी सीड बिट्स ऑप्शन सी सैपलिंग्स एंड ऑप्शन डी सीडलिंग्स हाँ तो यहाँ पे तो अगर वाटर सप्लाई कर रहे हैं तो उसको इरिगेशन बोलोगे इरिगेशन ही बोलोगे ना यही है ना मैम ट्रांसप्लांटेशन सीड बिट्स सैपलिंग्स एंड सीडलिंग्स नहीं आपको क्वेश्चन समझ में नहीं आ रहा है मुझे आपका क्वेश्चन है कि इरिगेशन यानी वाटर सप्लाई हो रहा है तो ये क्वेश्चन है कि नर्सरी में कैसे हो रहा है ये क्वेश्चन है बेटा यस मैम हाँ मतलब किसके यहाँ पे हो रहा है ये क्वेश्चन है ट्रांसप्लांटेशन ट्रांसप्लांटेशन नहीं होगा सिडलिंग आपका क्वेश्चन इनकम्प्लीट है पहले तो वाटरिंग ऑफ फील्ड इरिगेशन तो नर्सरीज में क्या बट वो कौन से फॉर्म में पूछ रहे हैं मैम उसने इतना ही दिया है कि वाटरिंग ऑफ फील्ड इज टू इरिगेशन देन एज इज टू नर्सरीज इज टू डैश ओके तो वहां पे दो चांसेस है सैपलिंग्स है ना वो सही आंसर क्यों क्योंकि नर्सरी का मतलब क्या है हम पहले छोटे से सैंपल्स यानी सैंपल रेडी करते हैं जब वो थोड़े से प्लांटेस बन जाएंगे फिर हम उसको ट्रांसफर करते हैं वीट फील्ड में बेटा ठीक है यस और हाँ एक चीज प्लीज जितने भी लोग यहाँ पर है नेक्स्ट टाइम से अपने जो स्पाइरल्स है नोट्स है वो कैरी करके रखो वो हम साथ में सॉल्व करेंगे ठीक है आपके जो भी डाउट हो हाँ जो भी डाउट्स हो जितने भी क्वेश्चंस हो वो हम पूरे सॉल्व कर लेंगे ठीक है वो सारे डिस्कस भी कर लेंगे इस चैप्टर का भी कर लेंगे अब इस चैप्टर के लिए काम करो टेक्सचुअल क्वेश्चंस देख लेना आज अगर कोई डाउट हो तो हम ले लेंगे अदरवाइज अभी हम स्टार्ट कर रहे हैं सब्जेक्टिव क्वेश्चंस फाइन सब्जेक्टिव क्वेश्चंस जितने हैं वहीं से स्टार्ट कर रहे हैं मैम हमें जितने चैप्टर स्पाइरल में किए वो सब के डाउट्स क्या हैं हां बेटा हां जो भी डाउट्स हो स्पाइरल के पहले ले लेना फिर बाद में अगर कोई और भी हो तो बता ठीक है फर्स्ट से स्टार्ट करते हैं हम ट्रू फॉल्स बाद में कर लेंगे पहले सब्जेक्टिव क्वेश्चन से करते ठीक है सो गिव टू डिफरेंस बिटवीन जायगोट एंड फीटस अब आप समझ गए जायगोट इज द फर्स्ट सेट
जो फिशन के बाद फर्टिलाइजेशन के बाद बनता है. एंड फीटस इज द स्टेज जहां पे सारे ऑर्गन्स डेवलप होना शुरू हो गए. ठीक है, डिफाइन एसेक्सुअल रिप्रोडक्शन एंड डिस्क्राइब द मेथड्स ऑफ एसेक्सुअल रिप्रोडक्शन इन एनिमल्स. सो एसेक्सुअल रिप्रोडक्शन मींस ओनली वन ऑफ द पेरेंट विल इन्वॉल्व. देन वी ऑलरेडी इसके पहले के दो क्वेश्चंस रह गए, क्वेश्चन नंबर 1 एंड 2 पर ही करेंगे. करेंगे सारे करने वाले, सिर्फ ऑर्डर चेंज कर रही हूं. ठीक है, और एसेक्सुअल रिप्रोडक्शन में एग्जांपल कौन सा है? बाइनरी फिशन एंड बर्डी. वो एक्सप्लेन करो डिपेंडिंग अपॉन मार्क्स वेटेज. In which female reproductive organ does the embryo get embedded? एक माँ का क्वेश्चन है, यूट्रस में embedded. Embedded यानी उसके ऊपर implant होता है फिर develop. What is metamorphosis? Give examples. Metamorphosis means what? Different stages में organism develop हो रही है ना, more than one phases. Example में किसका देखा हमने? Frog का, तिलमौत का भी आ सकता है, right? Differentiate between fertilization and internal and external. Now you know that. अगर फर्टिलाइजेशन मदर बॉडी के अंदर हो रहा है, मदर के बॉडी के अंदर, देन इट्स अ इंटरनल. एक्सटर्नल यानी फ्यूजन अगर बॉडी के बाहर हो रहा है, देन इट्स अ एक्सटर्नल फर्टिलाइजेशन. ठीक है, पजल तो आप कर सकते हो खुद से. फिर फर्स्ट क्वेश्चन है, एक्सप्लेन द इम्पोर्टेंस ऑफ रिप्रोडक्शन इन ऑर्गेनिज्म. क्यों जरूरी है ये कौन बताएगा? टू मेंटेन डाइवर्सिटी एंड टू continue that growth and existence of the organism. Extinct या endangered क्यों हो जाएगा? अगर वो आगे reproduce नहीं कर पाएगी, survive नहीं कर पाएगी, तो वो endangered हो जाएगा, है ना? या extinct हो जाएगी, या फिर variety यानी diversity यानी क्या? यहाँ पे जितने भी लोग बैठे हैं, तीन लोग, तीनों के faces अलग हैं हम सबके, वो diversity है, हर एक case पे अलग है, right? To maintain the chain, ecosystem में हम भी आ जाते हैं, पूरी एक chain है. राइट, वो मेंटेन कर ले. ये चारों एग्जांपल्स है, ये चारों आंसर्स. राइट, देन चूज द एप्रोप्रिएट आंसर. इंटरनल फर्टिलाइजेशन अकर्स इन अ ऑफ कोर्स इनसाइड द फीमेल बॉडी, क्योंकि वो इंटरनल है. टैडपोल डेवलप्स इनटू एडल्ट फ्रॉग बाय द प्रोसेस ऑफ मेटामॉर्फोसिस. यू नीड टू जस्ट मार्क ऑल दोस आंसर्स. आपके टेक्स्ट बुक में अलग क्वेश्चन है, राइट? ठीक है, आपके क्वेश्चंस भी ले लेंगे. फाइन, डोंट नंबर ऑफ न्यूक्लियर प्रेजेंट इन जायगोट. कितने न्यूक्लियर? न्यूक्लियर यानी क्या? यहाँ पे वो न्यूक्लियस जायगोट में कितने हो गए? सिर्फ वन. हाँ, अभी सिर्फ हमने दो ही ऑर्गेनिज्म. ठीक है, फिर है ओविपेरस एनिमल्स गिव बर्थ टू यंग वन. गलत है, ओविपेरस तो एग्स रिलीज करेंगे, जो हैच करेंगे. ईच स्पर्म इज अ सिंगल सेल स्ट्रक्चर. हाँ, वो सिंगल सेल. External fertilization represents frog. Fertilization कैसा होता है? External होता है या internal? Fusion कैसा होता है? True. External. देखो देखो, textbook आपके पास ही है बेटा, right? ठीक है, यहाँ पे और भी questions है हमारे पास. ये true false एकदम easy है, नहीं समझ पाए तो पूछ ले. ठीक है, ये questions है यहाँ पे. Asexual reproduction take place in किसमें? तो ऑप्शन है हाइड्रा, कैट्स, ह्यूमन एंड बर्ड्स. तो हाइड्रा में एसेक्सुअल रिप्रोडक्शन. ठीक है, फर्टिलाइजेशन इन द फीमेल बॉडी टेक प्लेस इनसाइड वेयर. कहाँ पे फर्टिलाइजेशन होता है? कौन से डक्ट में होता है? यूट्रस में होता है, ओवरी में होता है, या ओविडक्ट में होता है? तो ओविडक्ट में फर्टिलाइजेशन होगा. ओविडक्ट में फर्टिलाइजेशन होगा यूट्रस में. बाद फिर वो कन्वर्ट होता है किसमें? एम्ब्रियो. जो कहाँ पे डेवलप होना स्टार्ट होगा? यूट्रस. ठीक है, when the male and female gamete fuse, we already discussed. Cycle of frog, वो कौन सा है? Various changes in life cycle of frog controlled by which hormone? अब ये important है. पहले क्या बताया था? Alkaline condition कौन से hormone से होती है? Thyroxine, जो हमारे thyroid gland से भी release होता है. ठीक है, तो thyroxine hormone है responsible है किसके लिए? Frogs के eggs के fusion के लिए और further development के लिए. अगर thyroid हॉर्मोन वहां पे प्रेजेंट नहीं है, वो आगे डेवलप ही नहीं हो पाए, सर्वाइव ही नहीं कर. ठीक है, ओके, समझ में आया? नेक्स्ट है द स्पर्म डक्ट्स ओपन इनटू व्हाट. स्पर्म डक्ट सब कहां पे? जैसे ओवी डक्ट है, वैसे स्पर्म डक्ट वो किस में ओपन अप होती है? इसके लिए मेल रिप्रोडक्टिव सिस्टम की स्टडी की थी, राइट? नेक्स्ट है एम्ब्रियो इज फॉर्म इन अ रिपीटेड डिविजन एंड दैट इज डेवलप्ड, इट्स गोइंग टू डेवलप इनटू व्हाट. नेक्स्ट स्टेज कौन सा था? साइगोट, embryo and fetus. Fetus.
फिर यहाँ पे सीधे क्वेश्चन डिफाइन करो, बाइनरी फिशन क्या है या फिर ओविपरस क्या है, क्लोनिंग क्या है, राइट, रिप्रोडक्शन क्या है या फिर प्लेसेंटा। अच्छा प्लेसेंटा के लिए बताती हूँ मैं, प्लेसेंटा यानी मदर बॉडी और चाइल्ड के ये यूट्रस है और यहाँ पे डेवलप हो रहा है ह्यूमन बेबी। तो मदर बॉडी और चाइल्ड के बीच में कोई तो कनेक्शन होना चाहिए, तभी तो जाके उसको सारा न्यूट्रिएंट्स मिलेगा, ब्लड मिलेगा अपने मदर से, राइट। तो जो कनेक्शन है दोनों के बीच का उससे क्या बोला जाता है, प्लेसेंटा। मम्मी और कैमरा इज ऑफ, सॉरी बेटा। ओके हाँ जस्ट अ सेकंड, मैम यू आर नॉट विजिबल। हाँ ये पोर्शन सिंपल है, प्लेसेंटा यानी कनेक्शन बिटवीन मदर्स बॉडी एंड दैट ह्यूमन चाइल्ड। हाँ बोलो बेटा प्रीता, योर क्वेश्चन। नो मैम आई फॉरगॉट टू लोअर माय हैंड। ठीक है, बाकी सारे कॉमन क्वेश्चन है जो सीधे है, कोई ट्विस्टेड नहीं, फाइन बेटा। ओके टेक्सचर एक्सरसाइज आज लिखना स्टार्ट कर लेना, अगर और भी कोई डाउट इस चैप्टर में पूछ ले, विल कंटिन्यू फ्रॉम दैट नेक्स्ट सेशन में हम केमिकल करंट वाला स्टार्ट करने वाले एन इफेक्ट। ठीक है, चैप्टर नंबर मुझे नहीं याद। ठीक है बेटा, बाय, आई लव यू, प्लीज टेक केयर, स्टार्ट राइटिंग द नेक्स्ट। बाय मैम, ओके बाय मैम, हैव अ नाइस डे, थैंक यू।